मज़लूम का मातम है بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى درود بھیجئے محمد و آل محمد علیہ السلام اللہم صل علی محمد و آل محمد جیسا کہ آپ سب لوگوں کے علم میں ہے کہ شاعر حسینیہ پر اور عزاداری کی فقہی مسائل پر ہماری گفتگو جاری ہے. دیگر عناوین دیگر آپ علماء سے تو سن ہی رہے ہیں اور مجھ طالب علم کے ذمے یہ لگایا گیا ہے کہ عزاداری کے فقہی مسائل پر گفتگو کی جائے. تو آج ایک دماغوں میں ایک سوال اٹھتا ہے مختلف شاعر حسینیہ کے سلسلے میں کہ یہ جو ہمارے ہاں رائج ہے ایک ماتم جس کو آگ پر ماتم کہا جاتا ہے یا انگاروں پر چلنا, کیا اس کا فقہی حکم کیا ہے؟ ابھی آگے چل کر گفتگو میں تمام علماء اور مراجع اس میں موجودہ بھی ہوں گے اور سابقہ بھی ہوں گے, ان کے فقہی احکام بیان کیے جائیں گے, ان کے اختلاف فتاوی کو بھی ذکر کیا جائے گا. البتہ اگر کوئی واقعتاً اس مسئلے کو سمجھنا چاہتا ہے تو اس سے پہلے اس کو کچھ اصطلاحات کو سمجھ لینا چاہیے, کیونکہ اصطلاحات کو سمجھے بغیر ہم دیکھ رہے ہیں کہ چاہے سوشل میڈیا ہو یا عام گفتگو ہو, اس میں نوجوان اصطلاحات کو سمجھے بغیر, فتاوی کو سمجھے بغیر خود سے تبصرے کرنے شروع کر دیتے ہیں اور زیادہ تر وہ تبصرے غلط ہوتے ہیں. تو ان اصطلاحات کو سمجھ لیجئے. دیکھیں, پہلی تو چیز یہ ہے کہ شاعر کس کو کہتے ہیں. یہ پچھلی بار بھی ویسے بات آئی تھی, شاعر نشانیوں کو کہا جاتا ہے, شاعرہ نشانی کو کہا جاتا ہے, یہ سنگولر ہے, شاعر پلورل ہے, یعنی وہ علامات اور نشانیاں جس سے غم امام حسین کا اظہار ہوتا ہے اسے شاعر حسینیہ کہتے ہیں. اچھا, ایک دوسری اصطلاح کو بھی سمجھنا چاہیے, اس کے بغیر فقہی مسائل کو اس زمن میں سمجھنا بہت مشکل ہے, اور وہ ہے جزع, جسے ہم اردو میں اکثر جو پڑھتے ہیں جزا و فضا, بہت سے لوگ غلط طور پہ اس کو پڑھ رہے ہوتے ہیں, وہ جز و فضع ہوتا ہے. جز جز کس کو کہتے ہیں؟ میں زیادہ عین نہیں نکال سکوں گا گفتگو میں تیز رفتاری کے ساتھ, تو اس کو عام طور پہ جز پڑھیں گے. اس کو وہ یہ ہے کہ عام طور پر کسی بھی غم کے اظہار میں جب بہت زیادہ انسان بے خود ہو جاتا ہے کسی غم میں, تو اس کی بے تابی اس غم کی, اس کی بے چینی اس غم کی, وہ کچھ طریقوں سے ظاہر ہوتی ہے. عام طور پر آپ نے دیکھا ہوگا, عام طور پر کسی کے گھر میں اچانک سے کوئی ناگہانی موت آ جائے, انسان اپنے بالوں کو نوچنے لگتا ہے, بعض اوقات سینے پہ ہاتھ مارنے لگتا ہے, اور کبھی کوئی شخص ہو سکتا ہے دیوار سے سر ٹکرا دے, کچھ ایسی بیتابی کا اظہار ہوتا ہے. فقط آنسو بہنا غم میں وہ تو ایک الگ چیز ہے, لیکن جز کہتے ہیں بہت زیادہ بیتابی اور غم کے جذبات کا ایسا اظہار کرنا, وہ جز کہلاتا ہے کہ جس میں بالکل بے خود ہو جائے, کچھ ایسے افعال اس سے سرزد ہوں, لباس کو اپنے گریبان کو پھاڑ لے, گریبان چاک کر لے, اس طرح کی چیزوں کو. یہ سمجھ لیجئے کہ بار بار جب میں گفتگو آئے گی تو اور احادیث کے اندر بھی اس کا تذکر آئے تو آپ کے دماغ میں رہے کہ اس سے کیا بات مقصود ہے بتانی. تیسری ایک اور اصطلاح ہے, اس کو کہتے ہیں مواسات یا مواسات. مواسات کہتے ہیں ہمدردی کے جذبے کو, جیسے ابھی آگے چل کر بھی ذکر ہوگا کہ امام کیونکہ عاشورے کے روز پیاسے رہے تو ہم بھی بھوکے پیاسے رہ کر اپنے جذبات کا, اپنی ان سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں.
अब इसकी कुछ मिसालें आगे चलकर गुफ्तगू में आएंगी, तो ये भी कहीं अगर आए तो आपके दिमाग में रहेगी। थोड़ा सा 5 मिनट का एक जरा खुश किस्म की मैं गुफ्तगू कर रहा हूं, उसके बाद फिर जरा बात समझ में आने लगेगी। इस्तलाहात को समझ लीजिए पहले। हमदर्दी के जज्बात का इजहार, आपकी किसी सहेली के किसी रिश्तेदार का इंतकाल हो जाता है, आप सुबह से शाम तक उसके साथ रहती हैं, वो उसने भी खाया पिया नहीं है, आप भी उस दौरान कुछ खाती पीती नहीं है, ये आपने उससे मुआसात का इजहार किया, इसको कहते हैं मुआसात, हमदर्दी के जज्बात का इजहार। अच्छा, अगर आप वैसे देखें फिकी मसाइल को, वो तो अभी गुफ्तगू आगे आएगी, यानी अहले बैत से अगर मुआसात की नीयत से कोई अमल किया जाए तो उलमा उसको बाईस सवाब समझते हैं। जैसे यही फाका करना, रोजे आशूर, ये उनसे मुआसात का इजहार। अभी इसकी कुछ और मज़ाहिर और मिसालें गुफ्तगू में आगे चलकर आएंगी। अच्छा, अगर आम हालात में अगर आप देखेंगे आयतुल्ला सिस्तानी की तौजील मसाइल का पेज, किसी भी आम शख्स की मौत के ऊपर क्या अहकाम है, जैसे 641 से इसमें कि किसी की मौत पर इंसान के लिए एहतियात की बिना पर जायज नहीं है कि अपने चेहरे और बदन को जख्मी करे, अपने बालों को नोचे, हाँ अलबत्ता सर और चेहरे का पीटना जायज है, लेकिन क्या है किसी भी शख्स को, आम किसी शख्स की मौत के ऊपर अमवात के अहकाम के अंदर आयतुल्ला सिस्तानी ने लिखा है, अपने बाप और भाई के अलावा किसी और की मौत पर गरेबान चाक करना एहतियात की बिना पर जायज नहीं, और एहतियात मुस्तहब है कि बाप और भाई की मौत पर भी गरेबान चाक ना की जाए, आम अमवात का हुक्म। अगर औरत मैयत के सोग में अपने चेहरे को जख्मी करके खून आलूद करे या बालून नोचे तो एहतियात की बिना पर उसका कफ्फारा है कि एक गुलाम आजाद करे या 10 मिस्कीन फकीरों को खाना खिलाए या उनको कपड़े पहनाए, और अगर मर्द अपनी बीवी या बेटे की मौत पर अपना गरेबान या लिबास फाड़े तो उसके लिए भी यही हुक्म है कि वो कफ्फारा दे। और अगला मसला है कि एहतियाती मुस्तहब यह है कि मैयत पर रोते वक्त आवाज को मामूल से ज्यादा बुलंद ना किया जाए, यानी बहुत ज्यादा इंसान जो अपनी आवाज को बुलंद करता है। तो आपने देखा ये आम अमवात का हुक्म है, ये आम अमवात में इसकी इजाजत नहीं है। आम तौर पर इंटरनेट पर, फेसबुक पर अक्सर अपने और गैर भी कुछ ऐसी अहादीस पेश करते हैं कि जिसमें पैगंबर की और आइम्मा अथार की कुछ रिवायतें हैं जिसमें इन कामों को मना किया गया है। वो अपनी जगह पर सही हैं बातें, वो इस वजह से हैं, अलबत्ता भी मैं उसकी सनद के ऊपर बहस नहीं कर रहा, लेकिन बहरहाल वो आम अमवात के सिलसिले में, आम अमवात। लेकिन ये तमाम चीजें जो इसके अंदर अभी पेश की गई आपके सामने, हमारे छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, अच्छा अभी इससे पहले आपने जज की तारीफ क्या सुनी थी कि ऐसी बेताबी का इजहार, गम के जज्बात, बाल नोचना, चेहरे पर तमाचे मारना, सीने पर हाथ मारना, दीवार से मसलन सर टकरा लेना, इस तरह की जितने भी उमूर होते हैं, इमाम फरमाते हैं कि हर बुका और जज मकरूह है, कि इंसान किसी की भी मौत के सिलसिले में वो इस तरह से जज व फज करे, सिवाय बुका और जज इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए, क्योंकि अगर उसमें जज का इजहार करेगा तो ये अल्लाह की तरफ से बाईस अजर व सवाब होगा। यानी ये बाकायदा इमाम की किस सिलसिले में हदीस है। तो उलमा ने ये जो जज की जो कैफियात हैं, ये आम लोगों की अमवात के सिलसिले में तो इनको मकरूह समझा गया है या बाज़ हालात में हराम समझा गया है, लेकिन ये तमाम चीज़ें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए एक्सेप्शन है, इस्तिस्ना है, वहां पर इन चीजों की इजाजत है, आम लोगों में इनका इस अंदाज से इजाजत नहीं जो आपने मसाइले फिक्ह में आगे सिस्तानी के सुना। अच्छा, एक चीज और, तो ये जज हो गए, जज आपको समझ में आ गया कि क्या है, इस तरह की चीजों से इस अंदाज से बेताबी का इजहार करना, ये और किसी पर जायज नहीं। अच्छा, कौन कौन सी चीजें जज में शामिल हैं, यह हमें उलमा और मुज्तहिदीन से पूछना पड़ेगा कि हम ये फला अमल जो कर रहे हैं क्या ये जज में आता है, मसलन क्या अभी आगे चलकर आएगा, क्या ये आग पे चलना जज में आएगा, क्या मसलन कमाजानी जज में आएगी, क्या ये मसलन दीवार से सर को टकराना जज में आएगा, तो ये हमें महाराजे से पूछना पड़ेगा कि वो देख के बताएं, यानी अपने इल्म से बताएं हमें कि ये हमारी जिम्मेदारी इसमें क्या है।
ये अभी मैं कुछ एक बेस बनाता जा रहा हूं, अभी आगे चलकर बात आएगी। अच्छा, अब एक मसला इसमें और है कि जो शायर हुसैनिया हैं, यानी जो निशानियां हैं, शायर हुसैनिया और ये जो निशानियां हैं, इनकी दो अकसाम हैं। शायर हुसैनी की दो अकसाम हैं, एक मुस्तहब है और कुछ मुबाह हैं। यानी बहुत से शायर हुसैनिया मुस्तहब हैं और कुछ मुबाह के हुक्म में हैं। अच्छा, बाज मुस्तहब हैं, बाज मुबाह हैं। देखिए, हर शईरा का, हर शायर हुसैनी का मुस्तहब होना जरूरी नहीं है, ये मुबाह भी हो सकता है। यानी अगर आपको कहीं ये लिखा हुआ नजर आए किसी मुज्तहिद की किताब में, किसी मुज्तहिद के फतवे में, कि इस चीज का शायर हुसैनिया होना शामिल नहीं है, तो अब वो अमूमन उसके मुराद इससे ये होती है कि वो ये कहना चाहता है कि ये मुस्तहब नहीं है। अब उसने ये नहीं कहा कि हराम है, अभी आगे चलकर इसकी भी वजाहत आएगी। ये एक चीज समझ लीजिए कि जरूरी नहीं कि हर शायर हुसैनिया मुस्तहब हो, मुबाह भी हो सकता है। ठीक है। अच्छा, बास शायर जो हैं वो जज के उनवान में दाखिल होकर मुस्तहब के हुक्म में शामिल नहीं होते। यानी हम उसे जो हदीस के अंदर जज आया है उसके अंदर शामिल नहीं है, मुस्तहब के हुक्म में नहीं है, लेकिन मुबाह के हुक्म में। अच्छा, फिर उसके बाद एक चीज और समझ लीजिए, बस उसके बाद हमारी गुफ्तगू, ताकि आप इस खुश गुफ्तगू से निकल जाएं। अगर कोई मुज्तहिद ये कहे कि ये चीज जज के उनवान से होना, मुस्तहब होना साबित नहीं, तो इसके क्या मायने होते हैं? इसके मायने ये होते हैं कि ये जज के उनवान से, तो अगर ये जज के उनवान में दाखिल हो जाए तो इसका मतलब ये है कि ये मुस्तहब करार पाएगी। अगर मुज्तहिद कहे कि नहीं, ये जज में नहीं आता, यानी जो हदीस के अंदर जो लफ्ज जज आया है उसके अंदर शामिल नहीं, वरना ये जो है ना मुस्तहब करार पा जाएगी, तो ये इसके मायने के मुस्तहब नहीं है। वो ये कह रहा है कि मुस्तहब नहीं है, लेकिन ये भी नहीं कह रहा है कि ये हराम है। यानी वो शईरा या शायर मुबाह है। ये थोड़ी सी बेस टेक्निकल हो रही है, लेकिन मैं क्या करूं कि इसके बगैर ये चीज जो है वो समझ में नहीं आएगी। मसलन आयतुल्ला खोई से एक चीज पूछी गई, लेकिन वो क्या है कि मुमकिन है जज के उनवान से मुस्तहब ना हो, लेकिन मवासात हमदर्दी के उनवान से अगर उसको किया जाए तो वो बाईस अजरो सवाब बन जाए। इसके बहुत से मज़ाहिर फतावे के अंदर मौजूद हैं कि जज के उनवान से मुस्तहब नहीं है, लेकिन मवासात के उनवान से, हमदर्दी के उनवान से, जैसे मैंने कहा कि आप भी उसके साथ भूखी प्यासी रहीं, उसने खाना नहीं खाया तो आपने भी हमदर्दी में उसके साथ खाना नहीं खाया, ये मवासात, वो इस उनवान से हो सकता है कि अमल बाईस अजर व सवाब बन जाए। जैसे आयतुल्ला खुई से पूछा गया था कि आप ये बताइए कि ये जो सर पर कामा वगैरह लगाया जाता है, वैसे हमें जो कामा जानी गुफ्तगू हुई थी तो उसके अंदर हमने इसकी तफसील बयान की थी, लेकिन अभी सिर्फ अपनी उस बात के लिए, तो उन्होंने कहा कि ये अमल कोई हमारे पास नस ऐसी नहीं है कि हम इस पे मुस्तहब होने का हुक्म लगाएं, लेकिन बईद नहीं है कि अगर खालिस नियत से अहले बैत से हमदर्दी की बिना पर इस अमल को किया जाए तो ये बाईस अजरो सवाब अल्लाह की तरफ से इस सिलसिले में अजरो सवाब मिले। यानी यहां पे उन्होंने फतवे में क्या मवासात का लफ्ज इस्तेमाल किया, हमदर्दी के अंदर अगर ऐसा करेंगे तो हमदर्दी के उनवान से सवाब मिलेगा, लेकिन जज के उनवान में दाखिल नहीं कि हम अलग से इसको मुस्तहब करार दें कि ये अमल करना मुस्तहब। तो ये खास तौर पर आपने देखा कि ये मवासात के अलग मायने हैं, जज के अलग मायने हैं, कभी शायर हुसैनी मुस्तहब होते हैं, कभी मुबाह होते हैं। अच्छा, अब ये जो मवासात का लफ्ज आया है हमदर्दी की बिना पर, इसकी बहुत सारी रिवायात भी, अब अभी हम सनदों के अदबार से इस पर बात नहीं कर रहे, लेकिन बहुत से उलमा मुरसल और ज़ईफ रिवायतों को भी जो है इसमें लेकर आते हैं और कहते हैं कि उससे भी मवासात के उनवान को वो साबित करते हैं। मसलन हजरत आदम हजरत हव्वा की तलाश में थे बिहार में जो रिवायत, और करबला से उनका गुजर हुआ तो बहुत गमगीन हुए और बगैर किसी वजह के उनका दिल दुखी हुआ। इमाम हुसैन की जाय शहादत पर वो गिर पड़े, उनके पाँव से खून जारी हुआ, आसमान की तरफ सर उठाकर हजरत आदम ने अर्ज किया, परवरदिगारा क्या मुझसे कोई मासियत सरजद हो गई जिसकी वजह से मुझ पर एताब हो रहा है, मैंने अपनी पूरी जमीन का तवाफ किया, मुझे ऐसी तकलीफ कहीं भी नहीं हुई जो मुझे यहाँ इस जमीन पर हुई है। खुदा ने फरमाया, आदम तुझसे कोई मासियत नहीं हुई, लेकिन इस सरजमीन पर तेरा बेटा हुसैन मारा जाएगा, तेरा खून उनके खून के मवासात और मवाफिकत की वजह से जारी हुआ है।
हजरत आदम ने इमाम हुसैन के कातिल यजीद पर चार मरतबा लानत की, फिर चंद कदम जबल अरफात की तरफ चले और वहां हजरत हव्वा को पाया बिहार में। मवासात, उनसे हमदर्दी या उनके उनका इजहार अपने उस अमल के, उनका खून बहा तो हजरत आदम का खून भी वहां पर बहा। इसी तरह से बिहार में हजरत इब्राहिम जमीन करबला से गुजरे तो वो घोड़े पर सवार थे, घोड़े को ठोकर लगी, वो घोड़े से गिर पड़े, सर जख्मी हुआ, खून जारी हुआ। इब्राहिम इस्तग़फ़ार में मशगूल हुआ और अर्ज़ किया, बारे इलाह, क्या मुझसे कोई तकसीर सरजद हो गई? जिब्रील नाजिल हुआ और कहा, आपसे कोई तकसीर नहीं हुई, लेकिन इस सरजमीन पर आखिरी नबी का नवासा और आखिरी वसी का बेटा शहीद होगा, बस आपका खून उनके खून के मवासात तो मवाफ़क़त में जारी हुआ है। यहां पर भी वही लफ्ज मवासात। हजरत मूसा यूशा बिन नून के हमरा सफर कर रहे थे, जब ये करबला पर पहुंचे तो आपकी नालेने मुबारक पारा पारा हो गई और खारदार कांटा पांव में दाखिल हुआ, पांव से खून जारी हुआ। मूसा ने अर्ज की, बारे ला, क्या मुझसे कोई नामतलू अमर सरजद हुआ है? अल्लाह की तरफ से वही आई कि यहां हुसैन शहीद होंगे, यहां उनका खून बहाया जाएगा, बस तुम्हारा खून उनके खून की मवाफिकत की वजह से जारी हुआ, यानी वही मवासात। और एक और रिवायत जिस पर इंशाल्लाह हमारी एक गुफ्तगू पूरी आएगी और वो काफी उस पर उलमा की बहसें हैं, उसकी ऑथेंटिसिटी पर भी और उसके कलाम के ऊपर भी, और बहुत सारी मबाइस हैं। फिलहाल उन मबाइस को कतः नजर करते हुए तकरीबन 18-20 उलमा के फतवे तो मेरी निगाहों से गुजरे जिसमें उन्होंने इस रिवायत को मोतबर करार दिया और अक्सर ने मोतबर नहीं भी करार दिया, लेकिन फिर भी इस रिवायत को लाया जाता है तफसील अपने मुकाम पर कि हजरत जैनब सलामुल्लाह अलैहा की नजर कूफे पे अपने भाई इमाम हुसैन के सर अकदस पर पड़ी तो अपनी पेशानी को चौबे महमिल पर मारा और पेशानी मुबारक से खून जारी हुआ। तो बहुत सी किताबों के अंदर ये वाली रिवायत है। तो इसी को कहते हैं मवासात और मवाफिकत। उनके साथ हुआ तो हम भी अपना कुछ अपने जिस्म को ऐसा नुकसान पहुंचाकर, खराज डालकर या किसी भी तरह से उनके एहसास करें कि वाकईतन वो कितनी मुसीबत में उन लोगों ने उस वक्त को जो है वो गुजारा। इसको मवासात और मवाफिकत जो है वो कहा जाता है। अच्छा, इसमें अगर आप देखें आयतुल्ला सिस्तानी के भी शायर हुसैनिया सवाल और जवाब जो उनकी वेबसाइट पर है कि मुहर्रम में आशूरे के रोज खवातीन अपने बालों को नोचती हैं, क्या ये जायज है? क्या इस पर कोई कफारा है? जवाब, ऐसा करना जायज है और उस पर कोई कफारा नहीं। अभी आपने आम अमवात के अहकाम में आपने देखा था तो कि उसमें वहां पर उन्होंने कफारे को भी जिक्र किया था, लेकिन वो आम अमवाम का आम अमवात का हुक्म था, वो इमाम हुसैन के सिलसिले में नहीं था। इमाम हुसैन के सिलसिले में एक्सेप्शन है कि वहां पर इसकी इजाजत है। इसी तरह से ये भी पूछा गया कि ये भी उनकी वेबसाइट ही का मसला है कि औरत अगर अपने बालों को तोड़ती और अपने चेहरे के ऊपर जो है वो तमाचे मारती है अजाए हुसैनी में तो क्या जायज है? जवाब, जायज है। तो चेहरे के ऊपर तमाचे मारना ये बिल्कुल अजाए इमाम, ये भी जज के अंदर आता है, ये जज के मजाहिर है, यानी बेताबी के अंदर अपने चेहरे के ऊपर हाथ मारना अरब औरतों के अंदर ये काफी राइज है। और खुद मराजे उज़ाम, अगर आप आयतुल्ला साफिया गुलपायगानी की अक्सर वीडियोस को देखें मजालिस की, तो अपने चेहरे को, अपने माथे को पीटते हैं। हमारे यहां बहुत ज्यादा इतना राइज नहीं है, लेकिन अरब दुनिया में, ईरानियों में ये चीज राइज। तो ये तमाम जज के मजाहिर, तमाचे मारना, अपने बाल को तोड़ना, और ये जो चेहरे पर तमाचे मारना, बल्कि हमारे उलमा ने तो ये कहा है कि सीने पर हाथ मारना, जो कि हमारे यहां बहुत ज्यादा राइज है, इससे कहीं ज्यादा रिवायात के अंदर जो चीज आई है वो चेहरे पर तमाचे मारने के सिलसिले में आई। तो जब भी अरब दुनिया में, ईरान में चेहरे पर तमाचे मारने का भी और ये रिवायात के अंदर भी तस्कर आया, अक्सर हमारे गैर शिया भाई हमसे ये सवाल करते हैं कि तुम लोग ऐसा क्यों करते हो, ये मारना पीटना ये तो जायज नहीं होना चाहिए। तो हम उनको फिर दिखाते हैं मुसनद अहमद इब्ने हम्बल की भी रिवायत, जिसमें हजरत आयशा ने फरमाया कि मैंने रसूल अल्लाह का जब विसाल हुआ मैंने उनका सर उठाकर तकिए पर रखा और खुद औरतों के साथ मिलकर रोने लगी और अपने चेहरे पर हाथ मारने लगी। यहां उन्होंने चेहरे पर हाथ मारना का लिखा है। और इसी तरीके से अलबदाया व निहाया में है, जो उन्हीं की किताब है,
कि रसूल ने मेरी गोद में वफात पाई, फिर मैंने आपके सर को तकिए पर रख दिया और मैं औरतों के साथ खड़ी होकर मुंह पर तमाचे मारने लगी। ये खुद हजरत आयशा का बयान है। तो मुंह पर तमाचे मारना, और इसी तरह से कंजुल उम्माल में भी है कि जब खालिद इब्ने वलीद इंतकाल कर गए या मारे गए, तो बनी मुगीरा की औरतों ने 7 रोज तक मातम किया और अपने सीने पीटे, गरेबान चाक किए, खाना पीना भी चलता रहा। और इस तमाम चीजों को, ये जो सीना को भी और नोह खवानी और ये मातम वगैरह होता रहा 7 दिनों तक, इसको हजरत उमर ने बिल्कुल मना नहीं किया। तो बहुत सारी रिवायात इस सिलसिले में हैं कि जज के ये मज़ाहिर, ये दूसरों के सामने भी आप पेश कर सकते हैं कि चेहरे पर तमाचे मारना। अब चेहरे पर जब तमाचे मार सकता है तो गम के जज्बात में इंसान सीने पर भी हाथ मार सकता है, तो सीने का मातम भी जो है वो उससे इन चीजों से साबित हुआ है। अच्छा, तो उस लिहाज से जज के मज़ाहिर के अंदर सीने के ऊपर, यानी हम जो हाथ का मातम करते हैं, ये भी उसी के अंदर आता है और जायज़ है। और इसी तरह से गरेबान चाक करना, ये भी रिवायत में आया है और बाकायदा आयतुल्ला सिस्तानी ने भी इसका फतवा दिया है कि इसमें कोई हर्ज नहीं है कि अगर इंसान गम के जज्बात में अजाए इमाम के अंदर अपने गरेबान को चाक कर ले, तो इसके ऊपर ना कोई कफ़ारा है ना कोई ये हराम काम है और ये काम बिल्कुल जायज़ है। इसी तरह से और इस गरेबान चाक करने के मुतालिक आयतुल्ला वहीद खुरासानी का भी फतवा है, उन्होंने भी कहा कि इसके अंदर कोई हर्ज नहीं। ये उनके फतवे की का एक पिक्चर शॉट है। अच्छा, इसी तरह से सर पर हाथ मारना, जोर जोर से सर पर हाथ मारना, ये सब भी इसमें इजाजत है। रानों को पीटना या बहुत ज्यादा रोना और अपनी आवाज को बहुत ज्यादा बुलंद करना, और रिवायात के अंदर हमारे छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा है कि ऐसी बुलंद आवाजों के ऊपर परवरदिगार अपनी रहमत नाजिल करे जो इमाम हुसैन के गम में बुलंद आवाज से गिरिया करते। ऐसी आवाजों के लिए जो बुलंद आवाज से गिरिया कर, वरहम तिलका सरखतल्लती कानत लना। सरखा कहते नहीं, बहुत ही बुलंद आवाज, ऐसी आवाजों के ऊपर इमाम ने रहमत नाजिल करने के अल्फाज जो है वो इस्तेमाल किए। तो अब ये तमाम चीजें आपने सुनी, अब ये दिमाग में आता है कि ये जो है, ये तो तमाम चीजें हैं कि जज के उन्वान में ये चीजें दाखिल हैं जो भी आपने सुनी, लेकिन ये क्या आग पर चलना ये भी जज के उन्वान में आता है या नहीं, इसका क्या हुक्म है? देखिए, वैसे अगर आप फतावे पढ़ें उसमें अल मशी अल जमर, यानी अंगारों के ऊपर जो है वो चलना, आग पर चलना, इख्तहामुन नार, अल मशी अल नार, इस तरह के अल्फाज जो हैं वो आए हैं। तो अच्छा, अब जिस तरीके से आपको पता है कि कामाजनी के सिलसिले में उलामा के बहुत से ग्रोह हैं, इसी तरह से आग पर मातम के सिलसिले में भी उलामा के अलग अलग ग्रोह हैं। बाज़ उलामा हराम कहते हैं, अभी उनके भी नाम और फतावे जिक्र करता हूं। बाज़ मुस्तहब कहते हैं और बाज़ कहते हैं कि यह अमल जायज है। अच्छा, और बाज़ कहते हैं कि जज के उनवान में तो शामिल नहीं है लेकिन मवासात के लिहाज से 22 अजर व सवाब है। कुछ जो है उलमा कुछ शर्तों के साथ जायज कहते हैं। अब जो शर्तें भी इसके अंदर, खास तौर पर एक जो शर्त है वो है तशखीस मौजू वाली शर्त, यानी कि इससे अगर मजहब की तोहीन हो रही है तो हराम है। तो अब ये इन शर्तों की भी तशखीस जो है मुकल्लफ खुद करे, और अगर कोई शख्स तशखीस कर ले कोई भी चीज, मसलन वो तशखीस कर ले कि नहीं इसमें कोई तौहीन मजहब नहीं, अब ये अपनी राय को मुसल्लत नहीं कर सकता उन अफराद के ऊपर जो इसको मसलन तौहीन समझ रहे हैं।
नहीं तुमने तशखीस कर ली कि नहीं है, तुम्हारी मर्जी, तुम अंजाम दो अपने मुज्तहिद के फतवे के मुताबिक, लेकिन अपनी राय किसी पर थोपो नहीं। इसी तरीके से अगर किसी शख्स ने अगर ये तशखीस कर ली कि मेरी तशखीस में तो भाई इससे तौहीन मजहब होती है, अब वो मसलन चला जाए और साहब के मुतालिक सुना था कि बाल्टी लेके उन्होंने पानी डाल के आग बुझाना शुरू कर दी, तो फिर एक हंगामा हो गया था उस जगह पर, फसाद अगर कोई शख्स इस तरह से पैदा करना शुरू कर दे तो अब क्या होगा? ये अपनी राय को थोपना उनके नजदीक साबित नहीं है तौहीन मजहब, आपके नजदीक साबित है, आप अपनी राय मुसल्लत नहीं कर सकते। तो और फतावे को भी देखिए इस सिलसिले में समझना बड़ा टेक्निकल है आगे चलकर, आप जैसे कि अभी आप सुनेंगे, यहां हर बच्चा हर नौजवान जो है बगैर मसाइल को समझे, और एक फेसबुक पर एक तूफान बदतमीजी बरपा है, एक दूसरे से लड़ाई झगड़ा, तल्ख कलामी, कोई किसी को गाली कह रहा है, कोई किसी को मुकस्सिर कह रहा है, कोई किसी को जाहिल कह रहा है, कोई किसी को वहशी कह रहा है, तो कोई किसी को दुश्मन अहले बैत कह रहा है, पता नहीं क्या क्या। तो ये एक चीज क्या है, ये सिर्फ जहालत की वजह से चीजें पैदा हुई हैं। यहाँ पे उस किस्म के मसलों को छेड़ना, एक दूसरे को बुरा भला कहना और मोमिनीन में इफ्तराक और इख्तलाफ जिससे पैदा हो वो चीज करना, ये जायज नहीं। अच्छा, अब क्या ये आग पर मातम, क्या ये शायर हुसैनी में है? देखिए आयतुल्ला फाजिल लनकरानी, आयतुल्ला फाजिल लनकरानी की जो किताब शायर हुसैनिया है, इसमें बहुत सारे और हर उलमा में से तकरीबन सभी शायर हुसैनिया के ऊपर अपने अपने जो है वो फतावे वगैरह देते हैं। उन्होंने अपनी किताब के अंदर लिखा है कि मुमकिन है कि किसी जगह पर ये अमल किसी इलाके में शायर रसूमात और शायर हुसैनिया में शामिल हो और दूसरे इलाके में शुमार ना हो। किसी जगह यानी गम हुजून की अलामत समझी जाती हो और किसी जगह ना समझी जाती हो। बाकायदा आयतुल्ला फाजिल लनकरानी ने वो उनका वो पोर्शन मैंने आपको दिखाया, कह रहे हैं कि ये जमानो मकान के एतबार से मसला मुख्तलिफ हो सकता है। फमसलन अद्दखुलो फिन्नार, यानी आग के अंदर दाखिल होना या आग का मातम करना मुमकिन है किसी जगह पर, ये अमल शायर में से शुमार हो किसी जगह पर, और मुमकिन है किसी और दूसरे इलाके में ना हो। तो ये बहुत ज्यादा फर्क करता है, और इसमें इसका ख्याल हमेशा करना चाहिए कि आप किस जगह की बात कर रहे हैं। ये एक हुक्म इसका नहीं बनाया जा सकता, सिवाय इसके कि वो मराजे जो कुल्ली तौर पर हराम हर जगह करार देते हैं वो तो उनके मुकल्लिद नहीं कर सकते, लेकिन जिन उलमा ने भी तौहीन मजहब होने की शर्त लगाई है वो अपने अपने इलाके और जमाने के एतबार से देखें कि कहां पर इस अमल को करने से अगर कोई मजहब की तौहीन हो रही है तो नहीं कर सकते, और अगर साबित है कि मजहब की यहां पर कोई तौहीन नहीं, हमेशा से होता आया है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होती है, तो फिर उस जगह उसका अमल को करने की इजाजत होती है। तो इन्होंने खुद कहा है कि मुमकिन है एक जगह पर शायर हुसैनिया में शुमार हो और दूसरे इलाके में ना हो। अच्छा, अब कुछ इस मसले में भी उलमा का इख्तलाफ है कि क्या इसको जज के उनवान में या मसादिक में शामिल करेंगे या नहीं। तो कुछ उलमा कहते हैं जी हाँ ये जज के उनवान में शामिल है और इस लिहाज से मुस्तहब भी है करना, अभी आगे चल के फतवा आएंगे। कुछ कहते हैं कि नहीं, जज में होना साबित नहीं है इसका, यानी जो रिवायत में लफ्ज जज आया जिसमें इजाजत मिली उसमें शामिल नहीं है, तो लिहाजा इसके मुस्तहब होने का उस लिहाज से हुक्म नहीं लगाया जा सकता। और कुछ कहते हैं कि यह अमल मुबाह है, मुबाह है, जायज है। तो हो सकता है कि किसी इलाके के अंदर, बल्कि उलमा यहां तक कहते हैं हो सकता है किसी इलाके के अंदर यह अमल तौहीन मजहब का बाइस हो और किसी इलाके में मजहब तकवियत मजहब का बाइस हो। ये वाला मसला, किसी इलाके में तकवियत मजहब यानी मोमिनीन की मजहब की तकवियत, एक इससे ये भी मुराद होती है, यानी बाज़ोकात ये भी होता है कि वरना उस इलाके के अंदर अगर हम कुछ शायर को हटा लें तो वहां मोमिनीन का ईमान कमजोर पड़ जाएगा, उनमें इत्तेहाद इत्तेफाक बाकी नहीं रहेगा, या वो किसी रस्म अजा से दीन से मुंसलिक और जुड़े हुए हैं और आप उस रस्म अजा को अचानक से उनके दरमियान खत्म कर दें तो वो डिजॉल्व हो जाए। जैसे कि नजफ से कालिम यहां पर आए हुए थे हमारे मदरसे में भी, तो उन्होंने एक बात बताई थी कि उनका आयतुल्ला इसहाक फैयाज के पास काफी आना जाना है, तो उन्होंने बाकायदा आयतुल्ला इसहाक फैयाज से, अभी मैं उसकी बहस नहीं कर रहा, उसमें मराजे में इख्तलाफ है, लेकिन उनसे वैसे ही कहा कि कुछ रसूमात हमारे यहाँ बहुत ज्यादा यहाँ पर इस तरह से राइज हैं जिसके अंदर बहुत सारी चीजों का नाम लिया उन्होंने, कामाजानी वगैरह और सब, उसमें आपकी क्या राय है? तो उन्होंने उससे कतः नजर होके
इसके फिकी मसले कहा कि देखो कि पाकिस्तान के अंदर आप शियों का कोई इल्मी तशखुस नहीं वहां पर, एक लिहाज से उन्होंने वाज तौर पर कहा कि इल्म वहां पर है नहीं, इस तमाम आवाम को अगर देखा जाए वहां पर सब लोग इन्हीं मरासिम के जरिए, मरासिम अजा के जरिए ही दीन से अटैच है। अगर आप इन मरासिम को दरमियान से निकाल देंगे तो चंद सालों के अंदर आप बिल्कुल गुमनाम और लापता उनके दरमियान हो जाएंगे। तो इन मरासिम के जरिए इनको जिंदा रखा जाए, लोगों को अटैच रखा जाए, इसकी एक हैबत है। जो आपके मुखालिफिन है उनके दिलों पर भी इन मरासिम अजा की एक हैबत है। ये वाकईतन कुछ मेरे गैर शिया दोस्तों ने जमाने तालिब इल्मी में कहा था कि हमारे दिल पे एक हैबत सी एक होती है 9-10 मुहर्रम के रोज, एक अजीब सा हमारे, तो बहरहाल एक उनके अंदर ये चीज है। अगर ये बहुत से मरासिम अजा जो जरा आपको बहुत इंटेंस किस्म की भी लगती हैं, ये अगर निकाल ली जाएंगी, जरा उनमें शिद्दत नजर आती है आपको, तो ये उतनी शिद्दत के साथ लोगों को दीन से अटैच भी किए हुए हैं आपके अपने शियों को। तो हमेशा बहुत सारी चीजों के अंदर गैरों की निगाह का इतना ख्याल नहीं किया जाएगा और अपने अफराद का भी देखा जाएगा। ऐसा ना हो कि ये लोग इन मरासिम से अटैच हैं, वो मरासिम हमने बीच से निकाल ली तो ये लोग बिल्कुल, क्योंकि बहुत से लोग सिर्फ आते ही इन मरासिम से अट्रैक्ट होके हैं, वो आपके किसी दर्स में नहीं आते, कभी मस्जिद नहीं आते, कभी किसी साले सवाब की मजलिस में नहीं आते। अब किस जरिए, कौन सा ऐसा जरिया हो कि इनको दीन से अटैच रखा जाए, ये मरासिम है जो इनको अटैच रखे हुए। तो बहरहाल ये सब चीजें ऐसी हैं कि इन्हीं को जो कहा जाता है कि ये तासी अहले बैत, मवासात अहले बैत, या उलामा ने बहुत सोने इसमें कहा है कि ये आशूरे के भी आदाब के अंदर से जैसे एक चीज जो शुमार की जाती है कि इंसान खाए पिए नहीं और भूखा प्यासा रहे, तो ये सब मवासात का एक इजहार है अहले बैत के साथ। इसी तरीके से जैसे कहा जाता है कि जनाब अपने गरेबान, आशूरे के रोज मर्दों का हुक्म है कि अपने गरेबान को मसलन खोले रहें और अपने बालों को ना बनाएं, जो उसके आदाब में से ही क्या है, वही तासी और वही मवासात के उन्वान से। और जैसे कि कहा जाता है कि जनाब उनको जंजीरें वगैरह पहना के खानदान अहले बैत की खवातीन को ले जाया गया था, या रस्सियां जो है उनके बांधी गई थी, तो बहुत से इलाकों के अंदर वैसे ही रस्म के तौर पर उनकी तासी में अब कहा जाए कि भाई उनको किया गया था ना, इन्होंने अपने हाथ में क्यों बांधी, नहीं ये उसके उनके उनके ऊपर कौन कौन से मजालिम हुए उसके लिहाज से एक इजहार किया जा रहा है कि ये जुल्म उनके ऊपर हुआ था। तो इसको भी मवासात और तासी के उन्वान से कहा जाता है। और बहुत से लोग इसके ऊपर एतराज करते हैं, हमारा वैसे इसके मौजूद पीछे जो लेक्चर्स हुए हैं पिछले साल उसमें इस मौजू पर भी गुफ्तगू हुई थी और वो यही था कि हाथों में मसलन कलावे पहनना या हथकड़ी पहनना या कड़ियां वगैरह पहनना, तो इस पर भी उलामा के फतवे हैं कि अगर कड़ी को इस नियत से पहना जाए, हाफिज बशीर फरमाते हैं कि इमाम ने हुक्म दिया तो ये हराम है, इमाम ने तो हुक्म नहीं दिया, लेकिन अगर इस नियत से पहने कि इमाम की कैद को हम ना भूलें तो ये बाइस सवाब है। इससे बार बार हमारे दिमाग में इमाम की कैद याद आती। अब कोई इसके ऊपर एतराज करना शुरू कर दिए, आजकल बहुत इसके ऊपर हो रहा है, इन मरासिम के ऊपर भी एतराज हो रहा है, मुबाह और जायज चीजें हैं, मराजे ने भी जायज कहा। खुद आकाश सिस्तानी से पूछा गया था कि जनाब पाकिस्तान और इंडिया में इस तरह से ये चेन्स पहनी जाती हैं हाथों में, हथकड़ी या कड़ा कहा जाता है इमाम सज्जाद की उसमें याद में, और कुछ थ्रेड्स पहने जाते हैं जिन्हें कलावा कहा जाता है उनकी याद में, कि असीराने करबला को इस तरह से उनके गले में ये चीज़ें डाली गई थी, रस्सियां वगैरह। तो जाहिर है कि मैं मालूम है कि मुबाह काम है, लेकिन इससे उनका मकसद क्या होता है कि उनकी याद को कायम किया जाए। तो क्या ये चीज़ें करनी जायज़ हैं या इनको नहीं करना चाहिए, जबकि इनसे मकसद ये होता है कि इन चीज़ों को पहनने से कि हम शोहदा और असीराने करबला से अपने आप को क्लोज महसूस करते हैं। तो वहां से उनका ये जवाब आया कि ये बिल्कुल काम जायज है और उसमें कोई हरज नहीं। और अभी रिसेंटली, अभी मैं इसमें शामिल नहीं कर सका, रिसेंटली एक फतवा आयतुल्ला नासिर मकारिम शिराजी का भी हमें मौसूल हुआ है, उसमें भी उन्होंने दो शर्तें लगाई, लेकिन वो दो शर्तें पूरी होती ही नहीं है, वो तो सब उस लिहाज से उन्होंने भी इसको जायज करार दिया। तो बहरहाल वो इंशाल्लाह किसी और उसमें मैं पेश कर दूंगा, अब इतना वक्त नहीं था कि इसके अंदर इसको शामिल कर सकते, लेकिन बहरहाल उनका भी, तो किसी भी आलिम से पूछेंगे तो कहेगा कोई हरज नहीं, पहन सकते। तो ये उनकी तासी के अंदर कि हम उनकी चीजों को भूले नहीं, उनको मुख्तलिफ तरीकों से याद करते रहें, उनके मजालिम की याद करते रहें। इसी तरह से
ये जो खानदान अहले बैत के लोग थे उनको बाकायदा जदोकोब किया गया, उनको कोड़े मारे गए, उनके कानों से जो है बालियां छीनी गईं, कितने मजालिम हुए थे, उनके जिस्म पर कितनी खराशें आईं। तो इस लिहाज से जिस्म पर अगर कोई अपनी खराश डाल ले, अपने बालों को नोचे तोड़े, तो इसके ऊपर ना तो कोई कफ़ारा है। यही वजह है कि आम तौर पर अपने हम इसके इजहार के तौर पर अगर उनके जिस्म पर खराशें आई थी ना, जैसे कि अभी आपने देखा उनको मारा गया, पीटा गया, नील तक पड़ गए, तो हम भी अपनी कमर पे मसलन ये चेन्स अगर मारते हैं, ईरान के अंदर कितनी राइज है, अक्सर लोगों की खाल भी फट जाती है, खून भी निकल आता है, हत्ता कि अगर ऐसा करने की नीयत ना हो और कमर पे मारते रहें, नील पड़ जाए, खाल भी फट जाए, कुछ खून भी निकल आए, तो वो मराजे जो खूनी मातम को हराम करार देते हैं, वो कहते हैं कि अगर ऐसा हो जाए इत्तफाकन तो इसके अंदर भी कोई गुनाह की बात नहीं। हाँ, इस नीयत से निकालने के हमारे जिस्म से खून निकले, इस नीयत से ना करें, लेकिन अगर खून फिर भी निकल आए तो इसके अंदर कोई मुमानियत वाली बात नहीं। तो ये भी क्या है, हम तासी के अंदर कर रहे हैं, मवासात के उनवान से कर रहे हैं कि उनके साथ ऐसा हुआ, उनके जिस्म पर खराशियां आईं, उनके जिस्म के ऊपर नील पड़ गए, उनके ऊपर इस तरह के मजालिम हुए। तो इस तरह से जैसे कि आशूरों के उसमें मिलता है कि इमाम की जाहिर ना रिदा रही ना अमामा रहा, तो या मसलन वो लोग गुबार आलूद हो गए, तो हम भी अपने आप को गिल मालीदन या गिल माली जिसको कहा जाता है, अपने जिस्म को उसमें कोई खाक आलूद कर ले, तो ये भी उलमा ने शायर हुसैनिया में से करार दिया, शायर हुसैनिया में से। बाकायदा आयतुल्ला वहीद खुरासानी ने भी कहा है कि यह अमल शायर में से। तो अब हम अपने आप को गर्द आलूद क्यों कर रहे हैं, सिर्फ इस वजह से हमदर्दी के और आतिफत के जज्बात का एक इजहार हो रहा है। इसी तरह से उनके सर पर अमामा नहीं रहा, तो आपने देखा होगा कि आमतौर पर गम के जज्बात का एक इजहार किया जाता है और अमामा सर से उतार देता है कोई भी शख्स मसाइब को पढ़ते वक्त, भी एक तरीक़ेकार है। और आशूरे में से भी एक मुस्तहबात वगैरह में से है कि इस तरह से सर पर रहना रहा जाए, ख्वातीन के लिहाज से नहीं, मर्दों के एतबार से। अब उनके भी जिस्म से खून बहा, तो उनकी तासी और मवासात में अपने अपने मर्जी के मुताबिक जो इजाजत देते हैं वो अपने जिस्म से जो है वो कमा जनी करके, जंजीर जनी करके खून निकालते हैं, और जिनके उलमा और मराजे जो इजाजत नहीं देते इसकी, उनके मुकल्लदीन खून का अतिया भी देते हैं जाकर। ये भी अच्छा एक नेक काम है। अलबत्ता ये दिमाग में रहे, ये भी हमने पिछली दफा जब ये गुफ्तगू आई थी तो उसमें बात कही थी कि बहुत अच्छा और नेक अमल है ब्लड डोनेशन वगैरह देना, लेकिन ये शायर हुसैनिया में शामिल नहीं, ये गम हुजन की अलामत नहीं। यानी शायर हुसैनिया वो चीजें जिनके गम के जज्बात का इजहार हो, ये बहुत अच्छा नहीं। जैसे आप कोई कहे कि भाई आप ऐसा करें उस दिन रोए नहीं बल्कि उस दिन सदका दे दें, उस दिन आप जो है वो गिरिया और मातम ना करें आशूर के रोज और तिलावत कुरान करें। तिलावत कुरान इतना अजीम सवाब, सदका देना बहुत ही अच्छा काम, लेकिन ये शायर हुसैनिया नहीं। तो इसी तरीका से अतिया खून देना बहुत अच्छा है वैसे कि अगर लोग दें और उनके मर्जे अगर इजाजत नहीं दे रहा है और वो जिस्म से खून नहीं बहा रहे हैं तो उसकी जगह अतिया खून जाके दे दें, बहुत अच्छा नेक काम है, लेकिन ये दिमाग में रहे कि शायर हुसैनिया में शामिल नहीं। तो अब बीबियों ने अपने सर और सीने को भी पीटा था, अपने चेहरे के ऊपर तमाचे मारे थे, और खानदान के अहले बैत के लोगों ने अपने गरेबानों को गम में चाक किया था, ये रिवायत के अंदर ये चीजें आई। तो इसको तासी और मवासात के उनवान से कहा जाता है, और मुस्तदरकुल वसाइल के अंदर बाकायदा हजरत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक रिवायत भी है कि अल मवासात अफजलुल आमाल, यानी मवासात जो है ये अफजल तरीन आमाल में से, यानी हमदर्दी का इजहार करना। अब हमदर्दी के मुख्तलिफ अनावीन उलमा ने अपने फतवों में इस तरह से जिक्र किए जो भी आपने इससे पहले सुने। अच्छा, अब जो इसके कायल हैं, अब वो उलमा मैंने कहा ना कुछ उलमा कायल हैं इसके, कुछ कायल नहीं हैं, अभी मैं उनकी बात बता रहा हूं आपको कि जो उलमा कायल हैं वो क्या दलील देते हैं। हमें उस लिहाज से हमें किसी को ना इसके हराम होने पे आपको कायल करना है, ना किसी को जायज होने पर कायल करना है, बल्कि फतावे सामने पेश कर दें, जिसका जो मुज्तहिद का फतवा उसके मुताबिक अमल करें, एक दूसरे पर वो कोई थोपने की भी चीज़ ज़रूरत नहीं।
तो जो इसके कायल हैं वो ये कहते हैं कि इसकी तासी की दो तीन वजूहात करार देते हैं, दो तीन वाकयात ऐसे हैं कि जिनकी याद में हम इस काम को करते हैं। वो ये कहते हैं, मसलन करबला में खानदान अहले बैत के साथ मवासात के उनवान से। वो ये कहते हैं कि खेमों के अंदर जब आग लगाई गई थी और औरतें और बच्चे उन्हीं जलते हुए खेमों से बाहर आए थे, तो उनके जिस्मों उनके पांव पर वो आग की तमाजत पहुंची थी, तो उसकी तासी में हम इस काम को करते हैं। कितना रिवायात के अंदर भी मिलता है कि बच्चे थे, उनके दामन में आग लग गई थी, तो उनके जिस्मों को जो हरारत और तकलीफ पहुंची थी, हम उसका एक अपने अंदर जो है उस गम को महसूस करते हैं कि किस तरह से ये भी एक मुसीबत उनके ऊपर हुई थी। हम उस गम को खुद भी महसूस करें, उस दुख को और उस अलम को हम खुद महसूस करें। तो एक तो तासी है, दूसरी तासी फरमाते हैं वो है हजरत जहरा से मवासात के उन्वान से, कि जब दरवाजे को जलाया गया और दीवार और दर के दरमियान हजरत जहरा का जिसमें अथर आया, तो उनके चेहरे और जिस्म पर आग की कुछ लपटें उठी जिसने उनके चेहरे और जिस्म को मुतासिर किया। बहुत से उलमा ने इसको लिखा। उस तासी में भी हम इस अमल को करते हैं जो उलमा इसके कायल हैं, जो दलाइल इस सिलसिले में देते हैं। बहुत से ने अपने दरस खारिज के अंदर ये वाले दलाइल को जिक्र किया। और मवासात और तासी का जो तीसरा उनवान है वो छठे इमाम के घर पर मंसूर दवानगी के कहने पर जब आग लाई गई थी, आग लाई गई और खानदान अहले बैत के जो बच्चे थे और औरतें थीं वो उन आग की लपटों के खौफ से गिरिया उजारी करने लगे थे, और गिरिया बुका की जो सदाएं हैं वो हमारे छठे इमाम के घर से बुलंद होने लगी थी। इतना खौफ, इतनी आग लाई गई थी, तो हम उस तासी में वो उनके जिस्म तक जो खौफ और हुजुन जो पैदा हुआ था और कि वो लपटें आग की उनके जिस्म की तरफ उठी थी और वो तमाजत उनके बदनों के अंदर सरायत कर गई थी कि आहो भूखों की सदाएं घर से जो है बुलंद हुई थी, हम उनकी याद के लिए अपने अपने फर्ज मराजे के फतवों के मुताबिक जो आप देखती हैं कि लोग या हुसैन कहते हुए जो है वो आग के ऊपर चलते हैं और गिरिया उजारी करते हुए चलते हैं, तो ये इन तीन मवासात और तासी का अनावीन इसके अंदर शामिल होते हैं कि जिस बिना पर ऐसा किया जाता है, ये वो अफराद कहते हैं। तो अच्छा, अब इस सिलसिले में देखिए, एक है कि कुछ तो लोग ऐसे हैं कि जो कि तकलीद ही नहीं करते हैं, तकलीद नहीं करते, उनको आप कैसे रोकेंगे, वो तो किसी की भी बात नहीं मानते। अच्छा, जो अफराद तकलीद करते हैं, अभी आगे चलकर फतावा आपके सामने जिक्र होंगे, उसमें अक्सर उलमा एक अच्छी बड़ी तादाद है कि जो उसको जायज समझती है, बास तो मुस्तहब भी करार देते हैं, उनको आप कैसे रोकेंगे। अब अगर आप उन पे रोकें, उनको तंज करें, उनको जाहिल कहें, उनको वो करें और उनको कहें कि ये तौहीन मजहब हो रही है, हम इस काम को नहीं करने देंगे, ये एक फेले हराम है, तो माशरे के अंदर एक इख्तलाफ, फितना, फसाद और झगड़ा खड़ा हो जाएगा। और अगर आपके ख्याल में ये वाला काम आपके मर्जी के मुताबिक हराम भी था, तो ये इख्तलाफ और झगड़ा ये उससे भी बड़ा एक हराम जो है हो जाएगा, उससे इतना नुकसान नहीं होगा जितना इसको रोकने से नुकसान होगा। तो सिर्फ इसके अंदर ये है कि हर शख्स सिर्फ एक ही हल बनता है इसका, कि क्योंकि बहुत से उलमा ना सिर्फ इसके जवाज के कायल हैं बल्कि इस्तेहबाब के भी कायल हैं। और ऐसा नहीं कि काम फकत इंडिया और पाकिस्तान में होता हो, अक्सर फतावे में भी इसका जिक्र है, लेकिन बहरहाल ये जो है करबला तक के अंदर होता रहा है, करबला में। और करबला में आयतुल्ला सैयद मेहदी हुसैनी शीराजी के घर पर भी आग का मातम जो है हुआ है, तारीख के अंदर मिलता है, उनके घर पर अंगारों पर चलने का। उस वक्त वहां पर शेख अब्दुल जहरा अल काबी ये करबला में खतीब थे, और इनका जो मक्तल था, ये जो इन्होंने खुद अब्दुल जहरा अल काबी ने करबला में आग का मातम किया था, आग का मातम। और अब्दुल जहरा अल काबी वो थे कि जो कि बाकायदा खतीब थे, और इनका मक्तल जो है वो पढ़ा जाता, और बहुत ऑथेंटिक मक्तल था इनका, कि जो ये मसाइब पढ़ा करते थे,
और इनके जब ये मसाइब पढ़ते थे तो बहुत बड़े बड़े उलमा हत्ता के मराजे तक इन इनसे मसाइब सुनने के लिए आते थे। उन्होंने खुद अब्दुल जहराल का भी इन पर लिखा हुआ भी नजर आ रहा है आपको, और आयतुल्ला सैयद हसन शिराजी भी उस मौके पर मौजूद थे। यानी इन्होंने खुद इसका मातम किया और अपने गम के जज्बात का इजहार किया, और बाकायदा एक एक मोजे भी पहने थे इन्होंने, जो तस्वीर के अंदर भी नजर आ रहे हैं। क्योंकि बहरहाल इसके अंदर एक शर्त यह कि पांव को शदीद जरर नहीं पहुंचना चाहिए, अगर शदीद जरर पांव को पहुंच रहा है तो फिर यह अमल हराम हो जाएगा। तो अपने गम के जज्बात का मवासात का इजहार भी हो जाए और पांव को शदीद जरर भी ना पहुंचे, इस लिहाज से उन मोजे पहनकर इन्होंने इस अमल को किया था ताकि फतावे की भी कोई मुखालिफत ना हो। इस मौके पर जब ये मातम यहां पर हो रहा था आग का, यहां पर कई मराजे भी मौजूद थे जिनमें ये जहां भी ये वाकयात मिलता है उसमें आयतुल्ला सैयद अब्दुल्ला शिराजी वहां पर मौजूद थे, आयतुल्ला सैयद अब्दुल आलाए सब्जवारी ये वहां पर मौजूद थे, और आयतुल्ला सैयद हसन शिराजी वहां पर मौजूद थे। तीन मराजे तो उस वक्त खुद ही वहां पर मौजूद थे, और इनके भी फतावे आकर चलकर आएंगे कि ऐसा नहीं था सिर्फ देखने के लिए वहां पर आए थे बल्कि वो खुद भी इसको जायज समझते थे। अच्छा, अब जो उलमा इसको जायज कहते हैं वो ये कहते, उनके पास कुछ दलाइल है, कुछ तो रिवायात के एतबार से भी। मसलन फरमाते हैं कि दलील है हदीसों के अंदर भी ये वाला कानून बयान हुआ है कि कुल्लो शैन होवा लगा हलालुन हत्ता तालम अन्नहु हरामुन बेआईने ही, हर वो चीज तुम्हारे लिए हलाल है जब तक के तुम्हें वाजे तौर पर सराहत के साथ उसका हराम होना पता ना चल जाए। क्योंकि इसका हराम होना उनवाने अव्वल के तौर पर कहीं साबित नहीं, तो इस लिहाज से एक फिकही कायदा भी है इसालतुल इबाहा या असलुल इबाहा के नाम से, कि हर वो चीज आपके लिए उस वक्त तक हलाल है जब तक कि उसके हराम होने का कोई हुक्म मौजूद ना हो। मसलन कितने खेल ऐसे आपका कहा जाए कि जनाब ये फुटबॉल खेलना जायज है या जायज नहीं, तो आप इसमें यही कहा जाए कोई हदीस तो नहीं है हमारे पास, लेकिन हर वो, क्योंकि फुटबॉल के हराम होने की कोई रिवायत मौजूद नहीं है, कोई आयत मौजूद नहीं है, तो ये हर वो काम जायज हो जाएगा। तो वो कहते हैं क्योंकि इसमें कहीं किसी रिवायत में नहीं है कि ये अमल जो है हराम हो, तो इस लिहाज से ये वाली दलील है हमारे पास कि जब हुरमत का हुक्म नहीं है तो मुबाह है। तो एक वो ये दलील इसको देते हैं। अच्छा, दूसरी दलील कहते हैं अदम जरर, क्योंकि इससे कोई ऐसा नुकसान नहीं होता कोई ना के जो नाकाबिले तहम्मुल, कोई अज्व जो है वो जिस्म का जाया नहीं होता, कोई इतलाफे जान नहीं होता, कोई शदीद मुश्किल तकलीफ और परेशानी नहीं होती। हाँ, कोई अपने पाँव को इस हद तक जख्मी कर ले या अपने लिबास को जला ले बहुत ही महीनों तक उसे बिस्तर पे रहना पड़े तो फिर यह अमल हराम हो जाएगा, यानी फिर इतने जरर की इजाजत नहीं है। हाँ, मामूली सा अगर सिर्फ पाँव को हो कि हल्का सा वो हो, और आमतौर पर नहीं देखने में आता कि इतना ज्यादा किसी के साथ भी ऐसा कोई नुकसान कभी भी हुआ हो, तो लिहाजा वो कहते हैं कि इतना नुकसान नहीं, अदम जरर यानी जरर उतना मुतद्दन वही जरर नहीं है, तो लिहाजा ये जायज है। अच्छा, कहते हैं हाँ अलबत्ता अगर किसी जगह पर तौहीने मजहब हो रही, तौहीने मजहब यानी उस जगह के रहने वाले इमाम हुसैन से दूर हुए चले जा रहे हैं, इस्लाम को छोड़े बैठ रहे हैं, मसलन इस्लाम से दूर हो रहे हैं, शियत से बिल्कुल दूर हो रहे हैं, और ऐसा कोई मसला पेश आ रहा है, शियों से नफरत की जा रही है, इस बिना पर उनसे मेलजोल को मसलन तर्क किया जा रहा है, कुछ उलमा ने यह भी कहा है कि तौहीने मजहब होने के उनवान से, तो बहरहाल अब ये जो तौहीन मजहब है मुकल्लफ खुद तशखीस करेगा, इसके नजदीक साबित हो जाए कि मैं जिस इलाके में रहता हूं मैंने यहां पर अगर ये काम किया तो हो सकता है कोई हंगामा हो जाए, फसाद हो जाए, मोमिनीन की जान चली जाए, या तौहीन मजहब यहां पर सादिक आ जाएगी, मैं जिस इलाके के अंदर किसी मगरबी मुल्क में किसी भी जगह या ऐसे जगह इलाके के अंदर अगर मैं रह रहा हूं तो वहां पर उसको ये काम नहीं करना, यानी जो उलमा जायज भी कहते हैं वह फिर इसको वो हराम करार देंगे। लेकिन अगर ऐसा नहीं है और या उसको शक है कि पता नहीं तौहीन मजहब है या नहीं, तब भी ये काम उसके लिए जायज होगा। अच्छा, शक की हालत में वो अगर उलमा के पास जाए, मुतदय्यन अफराद के पास जाए, उनसे जाकर पूछे कि भाई आप बताइए कि मैं इस काम को करूं या नहीं करूं, मेरी तो समझ में नहीं आ रहा कि यहाँ तौहीन मजहब है या नहीं, फिर सारे उलमा अगर एक बात कहते हैं कि हाँ ये तौहीन मजहब है तो इसको तौहीन मजहब समझा जाएगा, और सारे उलमा कहें नहीं यहां पर तो तौहीन मजहब नहीं हो रही तो चीज जायज होगी,
अच्छा, उलमा भी अगर मुनकसिम हो जाए, आधे कहेंगे तौहीन हो रही है, आधे कह रहे हैं तौहीन नहीं हो रही, तो अगर वो चाहे तो उसको अमल कर सकता है और चाहे तो ना भी करे, ये उसकी मर्जी होगी। लेकिन अब अगर कोई ये कहे कि नहीं, मैं हर सूरत में अपनी राय को लोगों के ऊपर मुसल्लत करूंगा, अब यहां पर उलमा का इस्तख़फ़ाफ़ शुरू कर दे, उन तमाम उलमा को कहे कि इन सब के फतवे गलत हैं, कि जिन्होंने इसको जायज़ कहा है, ये सब, और उनके फतवों के अंदर कीड़े निकालने के लिए मसलन तहरीर और तकरीर के अंदर गुफ्तगू शुरू कर दे, तो वो खुद एक हराम और गुनाह बन जाएगा। किसी भी मुकल्लिद को या आम शख्स को इजाजत नहीं कि मुज्तहिद के फतावे में इस तरह से चीजें निकाले। और इसी तरीके से जिसके नजदीक हुरमत साबित हो रही है, वो भी ये काम नहीं कर सकता कि दूसरों को कायल करे अपनी मर्जी पर, और वो भी कायल नहीं करे और मजबूर ना करे कि जिसके नजदीक नहीं है वो कहेगा नहीं, अब जरूर आप लोग ये काम करें, हम जरूर इसको आपसे एक अमल करवाएंगे, तो इसकी भी उनको भी इजाजत नहीं। तो अब देखिए कि तौहीन मजहब का होना, जो कायलीन हुरमत हैं उनके पास फकत ये वाली एक दलील है कि क्योंकि इसमें तौहीन मजहब होती है कुछ इलाकों में, तो लिहाजा इस काम को नहीं करना चाहिए। लेकिन उलमा ने इसमें यह भी बात कही है कि बहुत से इलाकों के अंदर अगर आप देखें, जैसे कि अभी मैं इसकी मिसाल दूं कि अभी जो हालिया मुहर्रम के अयाम गुजरे, इसमें बाकायदा बहुत सारे टीवी चैनल्स के ऊपर ये बात कही गई कि आज़ादारा ने, इमाम मज़लूम ने आग का मातम किया, क्लिप्स भी चलाए गए, और किसी भी जगह ऐसा कोई उनवान नहीं था कि तौहीन मजहब जो है उससे लाजिम आ रही। सब लोगों ने देखा, हाँ, गम के हर कौम और कबीले के अंदर गम के जज्बात का एक इजहार होता है, हर अफराद अपने अपने मजहब के मुताबिक मरासिम को अंजाम देते हैं, तो शिया ने हैदर कर्रार या शिया अफराद, उन्होंने भी जो है एक अमल किया। हर साल तकरीबन मुख्तलिफ टीवी चैनल्स और ज़राए बिलाग इन चीज़ों को दिखाते हैं, अखबारात के अंदर भी इसको लेकर आते हैं, लेकिन कहीं पर भी इस उनवान से कि शियों से लोग नफरत करने लगे, फकत इस वजह से। बहरहाल ये मेरी अपने उस लिहाज से जाती राय भी है कि इससे तौहीन मजहब का उनवान सादिक नहीं आता है, लेकिन अगर किसी के नज़दीक आता हो तो वो अपने तशखीस के मुताबिक अमल कर सकता है। लेकिन बहरहाल ये कि अमूमी तौर पर देखा जाए तो मसलन आप भी अपने ऑफिसेज में, स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ वगैरह के अंदर, एक तो होता है कि लोगों का सिर्फ सवाल करना, तजस्सुस होना कि आप ऐसा क्यों करते हैं, तो सवाल को आप तौहीन मजहब ना ले जाएं। अच्छा, कुछ अफराद होते हैं मुतासिब किस्म के, वो आपकी हर जायज और नेक चीज़, हत्ता कि आपके रोने के ऊपर भी एतराज़ करेंगे, उनकी भी बातों की हैसियत नहीं। आम आवाम के अंदर खास इस अमल की वजह से आपके लिए अलग से कोई नफरत या मेल जोल का तर्क वगैरह नहीं होता, तो इस वजह से उस लिहाज से तौहीन मजहब शिया यहाँ पर मौकिफ नहीं होती, या कुछ के अगर नज़दीक अगर हो भी तो बहरहाल एक स्प्लिटेड और एक वैसा नजरिया रहेगा, हर शख्स अपनी तशखीस के मुताबिक जो है इसके ऊपर अमल करेगा। तो अच्छा, अब कुछ उलमा ऐसे हैं जिसके अंदर रहबर मौज़म भी शामिल हैं, वो ये फरमाते हैं कि नहीं, आग के मातम की इजाज़त नहीं, रहबर मौज़म मना करते हैं, हराम करार देते हैं, उनके मुकल्लिदीन नहीं कर सकते, चाहे तौहीन मजहब हो नहीं हो, कहते नहीं इसकी इजाज़त नहीं। दूसरे आयतुल्ला नासिर मकारिम शिराजी, आयतुल्ला नासिर मकारिम शिराजी का भी यही फतवा है जो रहबर मौज़म का है, वो भी इजाज़त नहीं देते इसकी, उनके मुकल्लिदीन नहीं कर सकते, अगर कोई मुकल्लिद उनका कर रहा हो तो उसको जाकर अमर बिलमारूफ की हद तक जिम्मेदारी के उन्होंने मना किया। हाँ, अलबत्ता अब कुछ उलमा ऐसे हैं, अब ये दो मारूफ नाम हैं, बाकी मैंने तलाश करने की कोशिश की, अलग से कोई हुरमत वाला फतवा मिला नहीं, अगर वो भी मिल जाए, किसी को बाद में मिले तो मुझ तक पोस्ट कर दे तो हम इस लिस्ट में मजीद इजाफा कर देंगे, और यकीनन और भी होंगे, लेकिन आम तौर पर ये बहुत इनको फतावे को निकालने में तो वाज़े तौर पर जिनकी तकलीद भी हो रही है और उनका नाम भी है, तो उस लिहाज से ये दो मारूफ मराजे हैं कि जो कि इसको मना करते हैं। आयतुल्ला हाफिज बशीर नजफी, उनसे भी शायर हुसैनिया के अंदर ये सवाल पूछा गया, अब वो उलमा जो जायज़ करार देते हैं कि शाम गरीबा में जलते हुए खेमों से इमाम हुसैन के अहल वयाल और बच्चों के दौड़कर निकलने की याद में पाकिस्तान और इंडिया में आज़ादार आग पर चलते हैं, आप इस सिलसिले में क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं, अगर इन इलाकों में ऐसा करना जुल्म के खिलाफ एहतजाज और गम वलम के इजहार का वसीला है तो ऐसा करने में कोई हर्ज नहीं, बशर्ते कि यह अमल हलाकत, किसी अज़्ब के नाकारा होने और जाहिलों के इमाम हुसैन से दूर होने का सबब ना हो। तो ये कुछ शर्तों का जिक्र किया है, और आमतौर पर ना कोई मरता है, ना कोई अज़्ब नाकारा होता है, और ना ही लोग इस वजह से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से दूर होते हैं,
तो आगे हाफिज बशीर नजफी के फतवे में यह अमल जायज है। अच्छा, दूसरा भी फतवा आगे बशीर का एक और है, इसमें उन्होंने आग के मातम के लिए कहा है कि अहवत और औला यही है कि हर इलाके का उर्फ उस अपने अपने उर्फ के मुताबिक मरासिम अजा को अंजाम दे। अगर किसी इलाके के अंदर शराइत के मुताबिक ये हो रहा है और वहां पे कोई जान नहीं जा रही, अज़ ज़ाया नहीं हो रहा है, तौहीन मजहब वगैरह का मसला नहीं बन रहा है, लोग इमाम हुसैन से दूर नहीं हो रहे हैं, तो फिर ये अमल जायज है। लेकिन अलबत्ता शरई हुदूद व कयूद का इसमें ख्याल रखा जाए, जो भी मैंने जिक्र की। तीसरा फतवा इनका ये है कि पूछा गया क्या ये जो खूनी मातम है या मसलन जंजीर या चेन्स वगैरह के साथ जो मातम किया जाता है और अंगारों पर चलना, क्या ये शायरे हुसैनिया में शामिल है? इससे क्या मजहब की तौहीन नहीं होती? जबकि हम देखते हैं कि मजहब हक के जो दुश्मन हैं इन आमाल की बिना पर मजहब के खिलाफ प्रोपेगेंडा भी करते हैं। तो जवाब आयतुल्ला बशीर नजफी ने ये दिया कि जिन बातों की तरफ आपने इशारा किया है ये सब शायर में शामिल हैं और पसंदीदा हैं। अलबत्ता अगर आपका इरादा यह है कि दुश्मनाने खुदा को, दुश्मनाने रसूल को और दुश्मनाने अहले बैत को राजी करें, तो यह उस वक्त तक नहीं होगा जब तक कि आप मजहब अहले बैत को छोड़ ना दें। और वो सब तो इन सब चीजों के भी इनकारी हैं, वो मसलन अहले बैत पर गिरिया वुका के भी इनकारी हैं और मुखालिफ हैं, और वो तो उनकी विलायत के भी इनकारी हैं, और वो तो अहले बैत की कबूर की जियारत के लिए जाने से भी मना करते हैं। लिहाजा जरूरी है कि आप अपने मजहब के मुताबिक, अपने दीन के मुताबिक अमल करें, यानी उनकी इन बातों को, मोतरजीन की बातों के ऊपर आप तवज्जो ना दें, आपके उसके मुताबिक जो चीजें जायज हैं उसके मुताबिक ही आप अमल करें। तो आयतुल्ला हाफिज बशीर नजफी का भी फतवा है कि ये चीज जायज है, उनके मुकल्लिदीन कर सकते हैं। अच्छा, आयतुल्ला मोहसिनुल हकीम वो भी इसके जायज होने के कायल थे। बाकायदा उनसे सवाल भी पूछा गया था कि इंडिया और पाकिस्तान में इमाम हुसैन की आजादारी में और दीगर जो आइमा अहले बैत हैं उनकी आजादारी में गम में लोग सीना को भी करते हैं और युतब्बिरूना यानी कमजनी इन खूनी मातम वगैरह करते हैं, जंजीरों का मातम करते हैं और आग में भी दाखिल हो जाते हैं, इन सब कामों से वो अहले बैत से अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं और शायर का इजहार करते हैं और अपने दीन और ईमान की तकवियत का इजहार करते हैं, क्या इन सब कामों को करने की इजाजत है? तो जवाब आयतुल्ला मोहसिन हकीम का ये था कि इन कामों को करने में कोई हर्ज नहीं है जब तक कि किसी नुकसान का खौफ ना हो और इन कामों के जरिए गमों अजा की हिफाजत होती। अब यही वाला पूरा आयतुल्ला मोहसिन हकीम का जो फतवा आपके सामने है ये दो महाराजे के पास भिजवाया गया, एक आयतुल्ला सईदुल हकीम के पास भिजवाया गया जो उन्हीं के बेटे हैं, आयतुल्ला सईदुल हकीम, और इसी सफे पर आयतुल्ला हाफिज बशीर से भी फतवा लिया गया। तो आयतुल्ला सईदुल हकीम ने जवाब नीचे लिखा कि हमारी राय में, आयतुल्ला सईदुल हकीम, हमारी राय अपने जद यानी आयतुल्ला मोहसिन हकीम की राय के मुताबिक है और ये काम जायज हैं, बल्कि अगर ये मजहब हक की तरवीज का सबब हो और बदन को शदीद जरर और नुकसान ना पहुंचे तो ये काम मुस्तहब भी हैं। यानी आयतुल्ला मोहसिनुल हकीम के जो बेटे हैं आयतुल्ला सईदुल हकीम जो इस वक्त मराजे में से हैं नजफ के, उनका भी यही नजरिया है, उन्होंने इसको जायज बल्कि मुस्तहब तक कहा है शराइत के मुताबिक। और आयतुल्ला हाफिज बशीर ने लिखा है कि इन कामों को करने में कोई हर्ज नहीं है, बल्कि अगर इनसे आले रसूल की मजलूमियत का इजहार हो तो ये अल्लाह के करीब करने वाले आमाल में से हैं और उनके अंजामदही में बड़ा सवाब भी। और बाकायदा आयतुल्ला मोहसिन हकीम से कुछ लोगों ने इसको इस फतवे के तौर पर मशहूर किया और उसमें अपनी तरफ से कुछ चीज़ें भी डाल दी, तो उनसे ही कहा गया कि कुछ यहाँ पर ये अफराद हैं कि जो कि आग का मातम वगैरह करते हैं यहाँ पर और आशूरों के रोज़, लेकिन कुछ लोग यहाँ पर आ जाते हैं जो इन लोगों का बाकायदा मजाक उड़ाते हैं और इन शायर का मजाक उड़ाते हैं और कहते हैं ये पूरा ग्रोह जो आग का मातम कर रहा है ये गुमराह लोग हैं, मुनहरिफ लोग हैं। अब आप बताइए कि इनका ये अमल कैसा है इन लोगों का, ये जो मजाक उड़ाते हैं इनका आकर। तो आयतुल्ला मोहसिन हकीम ने कहा कि हाजल अमल हरामुन बल होगा आजमुल मुहर्रमात,
ये अमल इनका इस तरह से इन आग के मातम करने वालों का मजाक उड़ाना ना सिर्फ ये कि हराम है बल्कि ये बहुत बड़े हराम कामों में से एक आजमुल मुहर्रमात। तो बहरहाल इसको इस तौर पर बनाकर भी इस फतवे को पेश किया गया लोगों को कि भाई ये आयतुल्ला मोहसिन हकीम ने आग के मातम करने वालों के लिए हराम करार दिया। नहीं, ये उन लोगों जो मजाक उड़ाते हैं उन लोगों के लिए हराम करार दिए कि इनका मजाक ना उड़ाएं, वरना ये आजमुल मुहर्रम बहुत बड़े बड़े गुनाहों में से बड़ा हराम हो जाएगा। अच्छा, इसी तरह से आयतुल्ला सैयद महमूद शाहरुदी, देखिए मैं आपके सामने सिर्फ ये पेश करता जा रहा हूं बहुत सारी चीजें ताकि आपके सामने एक दफा ये मसला बिल्कुल क्लियर हो जाए। बाकायदा जो किताब नुसरतुल मजलूम जो है उसमें सफा 149 पर आयतुल्ला सैयद महमूद शाहरुदी का फतवा नकल हुआ। सवाल किया गया पाकिस्तान में, देखिए पाकिस्तान का भी नाम है, मरासिम आजा में लोग जंजीरों का मातम करते हैं, खूनी मातम करते हैं, काला लिबास पहनते हैं, आशूरे में आग पर मातम करते हैं, और यहां के शियों का ये तरीका है, क्या ये जायज है? तो जवाब ये आया उनका कि अगर कोई शख्स कॉन्फिडेंट है कि कामे की जर्ब से वो हलाक नहीं होगा, ना उसका कोई अज्व जाया होगा या मफलूज नहीं होगा, तो ये अमल हराम नहीं है और ये जायज है। और आग में दाखिल होना अगर ये तौहीन मजहब का सबब ना हो और इसमें कोई और हराम काम ना हो तो ऐसा काम इसको करने में भी बजाते खुद कोई हर्ज नहीं। ये आयतुल्ला सैयद महमूद शाहरुदी बड़े मराजे में से थे, उनका ये नजरिया और यही फतवा उनका एक और जगह पर भी। और अभी आपने सुना था कि आयतुल्ला अब्दुल्ला शीराजी जो कि खुद उस कमा जहां पर आग का मातम किया था और अब्दुज़हरा अल-काबी ने किया था, ये खुद भी वहां पर मौजूद थे, उन्होंने भी उनसे भी सवाल पूछा गया कि एशिया और अफ्रीका में लोग सीना को भी करते हैं, जंजीर जनी करते हैं, कमा जनी करते हैं, शबीहे निकालते हैं, तबल बजाते हैं, आग में दाखिल होते हैं यानी अंगारों में चलते हैं, क्या ये जायज है? तो उन्होंने जवाब दिया कि ला इश्काल फी जवाज शायर अल हुसैनिया अल मस्कूरा, ये जितने भी आपने चीजें जिक्र कर की हैं ये सारे काम करना जायज, कोई इश्काल ही नहीं, उनका भी यही फतवा है। इसी तरीके से आयतुल्ला सैयद अब्दुल आला सब्जवारी, इन्होंने भी इन सब चीजों को शायर करार दिया है और इनको निजात का वसीला और बेहतरीन वसीला जो है करार दिया है। और इसी तरह से आयतुल्ला सैयद अली तबाताबाई तबरेजी, ये उनका फतवा है और इन्होंने लिखा है कि ये सब काम जो मुसलमानों में राइज हैं सब जायज हैं और इमाम हुसैन के गम के जज्बात का इजहार इनसे होता है और किसी हदीस में शारे मुकद्दस की तरफ से इन कामों को करने में कोई मुमानियत नहीं पाई जाती। तो उनका भी फतवा यही है। ये सब वो उसी जिम्न में सवालात चल रहे हैं और उनके सिर्फ में जवाब आपको जो है दिखा रहा हूं, बस ये खत्म होने वाला है, थोड़े कुछ फतावे देख लीजिए ताकि आपके सामने फिर एक इनका एक नतीजा भी आ जाए। इसी तरह से आयतुल्ला सैयद अली हुसैनी इस्फहानी, इन्होंने अपने फतवे के आखिर में कहा कि खूनी मातम और आग का मातम ये इस शर्त पर जायज है कि इनसे कोई जान को कोई जान जाया नहीं होगी, और फरमाते हैं खुद कि अल्हम्दुलिल्लाह ये बात पाई जाती कि ऐसा कोई नुकसान नहीं होता, लिहाजा इनके फतवे में भी ये चीज जायज थी। इसके बाद आयतुल्ला सादिक रूहानी, ये मौजूदा जिंदा मराजे में से, इनकी किताब जो कुर्बान शहादा, उसमें उन्होंने बाकायदा इसमें सवाल है कि आग के मातम के मुतालिक जो है वो आपका इन क्या नजरिया है? तो उनका जवाब है कि ला दलील अलल मना वल असल होवा अल जवाज, इसके मना होने पर कोई दलील नहीं है बल्कि असल ये है कि ये काम बिल्कुल जायज है। देखिए बाज़ औक़ात होता है ना कि ये काम जायज है जायज नहीं, तो खुद मराजे में से भी आयतुल्ला सादिक रूहानी ने कुर्बान शहादा में बाकायदा ये फतवा दिया। दूसरा फतवा भी है, उनकी वेबसाइट के ऊपर मौजूद है और उसमें यही है कि हुक्मुल मशी अल जमर फी मुसाबे अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलाम, यानी आग के मातम, तो उसमें उन्होंने यही जवाब दिया है कि पाओ पर अगर शदीद जरर वाक़ ना हो तो ये काम जायज है बल्कि एक बेहतरीन अमल है। और एक तीसरा फतवा भी है इनका, वो ये कि अहले बैत के मसाइब और गम की तासी में मरासिम आशूरा में आग या अंगारों पर चलना कैसा है? तो इन्हें जवाब दिया मेरी नजर में एक बेहतरीन अमल है क्योंकि तमाम शक्लों में इमाम हुसैन के लिए ताजियत पेश करना एक अच्छा अमल है।
सिवाय इसके कि इस अमल में कोई शरई एतबार से कोई हराम चीज आ जाए या अकायद के खिलाफ कोई बात दाखिल हो जाए तो फिर इस अमल की इजाजत नहीं होगी। और एक और चौथा फतवा भी है इनका जो कि 1000 सवालात हैं फतावा और सवालात तकलीद और अकायद पर, उसमें भी यही फतावे जिक्र हुए। अच्छा, आयतुल्ला सादिक रूहानी तो अभी जिंदा भी हैं और इनसे बाकायदा इसी मुतालिक एक सवाल पूछा गया था, तो अपनी इनके अपने अल्फाज में भी इसको जरा आप देख लें। سماحه المرجع السيد صادق الروحاني حفظكم الله ما هو رايكم في اقامه الشعائر الحسينيه مثال التطبير وضرب السلاسل بالسكاكين او بغيرها والمشي على النار وغيرها؟ كان النار احسن من المشي على النار حين يجوز، لكن التطبير سلاسل الانسان لديك احسن ان لم يكن واجبا في هذا الزمان يكون مستحبا لك. तो आपने देखा कि आयतुल्ला सादिक रूहानी उनका भी यही नज़रिया था। और आयतुल्ला मुर्तुज़ा हुसैनी फिरोज़ाबादी ये भी एक मराजे में से गुजरे हैं, ये फरमाते हैं इनसे आग के मातम के मुतालिक सवाल हुआ तो उन्होंने फरमाया कि आग का मातम बिला शक को शुबा बिल्कुल जायज़ है और मुबाह है, इसके हराम होने की कोई दलील नहीं है और ये अमल ना तो बिदत है और ना ही शरीयत साजी। और आयतुल्ला खुई का देखिए अलग से कोई फतवा तो मुझे उनकी अपनी किसी किताब के अंदर नहीं मिला है, लेकिन मौससा अल खुई अल इस्लामिया जो कि जहाँ पे आगा खुई के शागिर्द और उनकी नज़र को जानने वाले बाकायदा उलामा जो इसको रन करते हैं उनसे जब ये सवाल पूछा गया तो उन्होंने उनसे पूछा गया कि आयतुल्ला खुई की इस मुतालिक क्या राय कि मसलन कपड़ों के ऊपर से मातम करना या सीने से कपड़ा हटाकर जो लोग मातम वगैरह करते हैं और जंजीर या चेन्स वगैरह से जो मातम होता है या खूनी मातम होता है और दहकते हुए अंगारों पर चलने के सिलसिले में, इसमें आका खुई की नज़र क्या थी? तो उन्होंने जवाब दिया है कि आयतुल्ला खुई तमाम शायर हुसैनिया हर शायरे की अंजाम दही मुस्तहब है सिवाय इसके कि उससे जिस्म पर शदीद नुकसान वारिद हो और दीन व मजहब की तौहीन। तो आयतुल्ला खुई भी उस लिहाज से इन शराइत के तहत इसको जायज समझते थे। और मराजे में से एक जो ईरान के अंदर जो उलमा है उनमें एक आयतुल्ला सादिक शिराजी भी हैं, उन्होंने भी कहा कि तमाम आजादारी की अकसाम और तमाम शायर हुसैनिया जायज बल्कि मुस्तहब है, हत्ता के कामजनी और अंगारों पर चलना और इसके अलावा भी जो माशरे में राइज हैं वो भी सब जायज है। अल मसाइल अल इस्लामिया जो उनकी किताब है उसमें उनका फतवा मौजूद है। अब आ जाइए आयतुल्ला सिस्तानी क्या फरमाते हैं। देखिए आयतुल्ला सिस्तानी का फतवा, पहले तो ये जो एक फतवा आपके सामने पहले इसको देख लेते हैं। सवाल पूछा गया है कि जंजीरों से जिस्म पर जरब लगाना, सीना जनी करना और आज़ाए इमाम हुसैन अज़ाए सैयद शोहदा में आग का मातम या आग में दाखिल होना ये कैसा है? तो उन्होंने जवाब दिया कि अगर ये आमाल बहुत ज्यादा नुकसान का बाइस ना बने और किसी अज़्व का कोई नुकसान ना हो तो कोई हर्ज नहीं। अच्छा, ये आका सिस्तानी का ये फतवा अब भी शबकतुस सिराज जो एक वेबसाइट है और उसमें जो कंजुल फतावा का सेक्शन है वहां पर ये इनका फतवा अब भी मौजूद है। बहुत बड़ा मसाइल का पोर्टल है आयतुल्ला सिस्तानी के, हजारों मसाइल आगा सिस्तानी के और हजारों मसाइल आयतुल्ला खुई के इस पोर्टल के अंदर मौजूद है शबकतुस सिराज के नाम से, आज भी ये पूरा मौजूद है। अच्छा, अब देखिए अलबत्ता आयतुल्ला सिस्तानी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है sistani.org इस पर भी ये फतवा मौजूद था, लेकिन जब से इस मामले के अंदर बहुत ज्यादा हसासियत आई है तो तमाम मरासिम अज़ा के जो हसास सवालात थे वो आयतुल्ला सिस्तानी की ओरिजिनल वेबसाइट से हटा दिए गए, अब उनकी ओरिजिनल वेबसाइट के ऊपर मौजूद नहीं। लेकिन ये उन्हीं की वेबसाइट से उठाकर जो और दीगर जो वेबसाइट्स बनी हुई हैं, जो ऑथेंटिक वेबसाइट्स भी हैं,
वो उसमें बाकायदा ये वाला फतवा जो है वो आज भी मौजूद है, और शबकतुस सिराजी के हवाले से बाकायदा बाबस असलुकल फर्दी सफ़ा नंबर 4 सवाल नंबर 104, और ये बाकायदा किताबी सूरत में भी इन फतावों को जो है वो मैंने सुना है किसी जगह से, मुझे मैंने खुद तो नहीं देखी किताब, लेकिन ये कि इसमें सफ़ा नंबर तक और सवाल नंबर और सब भी लिखे हुए हैं, तो अलग से इनको छपवाया भी गया है। अच्छा, आयतुल्ला सिस्तानी की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ये मसला मौजूद था, अब नहीं है, उसकी भी मैं बताता हूं कि, और उस ओरिजिनल वेबसाइट का जो वेब लिंक है ये अब भी बहुत सारे उलमा ने जो जहां इन बातों का डिस्कशन किया है, बाकायदा सिस्तानी .org का वो वेब लिंक भी अब तक इसके ऊपर मौजूद है, जो ये हमने नीचे इसके लिखा हुआ है कि ये फतवा उनकी वेबसाइट के ऊपर मौजूद था, जो बाद में जब से ये इसमें हसासियत पैदा हुई है तो आगा सिस्तानी ने जो तवक्कुफ के फतवे अपने यानी फतवे रोक लिए हैं उनमें ये वाले फतावा भी जो है वो शामिल हुए हैं। अच्छा, दूसरी जगह पर बिल्कुल यही वाला सवाल, दो तरह से इस सवाल को जो है वो पूछा गया और दो मुकामात पर, एक मुकाम पे तो यही था, उन्होंने कहा कि ये काम जायज है बशर्ते जिस्म को शदीद नुकसान ना पहुंचे, कोई अज्ब जाया ना हो, और यही वाला सवाल सिस्तानी .org पे एक दूसरे मुकाम पर था, इसका भी वेब लिंक नीचे दिया हुआ है जो कि हटाया गया बाद में। उसमें आगा सिस्तानी ने ज़ालिका वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फ़इन्नहा मिन तक़्वल क़ुलूब की आयत से बाकायदा इसको जायज करार दिया है। इनसे यही पूछा गया ये तमाम काम करने कैसे हैं, तो जवाब उनमें उन्होंने ताजीम शायर जो है वाली आयत पेश की, और इसका को बाकायदा जो आका सैयद हाशिमुल हाशमी हैं जो कि कोवैत के एक बड़े नामवर उलमा में शामिल हैं, उन्होंने बाकायदा अपने ट्विटर अकाउंट पे इस बात की गवाही दी कि सन 2005 में आयतुल्ला सिस्तानी की अपनी वेबसाइट के ऊपर बाकायदा ये सवाल मौजूद था, जिसमें आका सिस्तानी ने ताजीम शायर की इसके जवाब में हिदायत की थी, यानी इसको जायज समझते थे, यानी खुद बाकायदा आका हाशिमुल हाशमी ने इसकी भी तस्दीक की। तो इस लिहाज से इसको के आगा सिस्तानी का ये फतवा अभी तक, अभी मैं आगे चल के बताता हूँ, इसको अभी तक बाकी ही समझा जाएगा चाहे वेबसाइट से हटाया गया। अच्छा, अब एक और जगह पर भी यही वाला सवाल, ये जो नीचे इसके जो वेब लिंक एक और दिए हुए तीसरे मुकाम पर फिर यही वाला सवाल पूछा गया कि आग में दाखिल होना, जंजीरों का मातम करना, या मसलन हाथ का ऐसा मातम करना सीने पर उसका, तो आयका सिस्तानी ने बहुत तकरीबन 5 सफात पर मुश्तमिल जो है इसका जो है वो जवाब दिया है, और जवाब देते गए इसमें सारे बहुत सारे शायर हुसैनी के जवाब में उन्होंने दलाइल भी पेश किए थे, बहुत तफसीली फतवा था। इसके बिल्कुल आखिरी सफ़े पर इस फतवे के उन्होंने शायर हुसैनी में से मातम, बुका, जज, सीना जनी, सिया लिबास, नोहा खवानी, इसको 22 अजर सवाब भी बताया, और बल्कि आखिर में फतवे में यह भी लिखा था कि बईद नहीं है कि बाज़ शायर बाज़ मुसलमानों पर वाजिब किफाई की मंजिल तक हो, यानी अगर आपने इन शायर को छोड़ा तो हो सकता है कि बाज़ मुसलमानों पर, ना सिर्फ ये कि हमें छोड़ना नहीं है बल्कि अगर बाज़ मुसलमानों पर वाजिब किफाई की हद तक भी हो सकता है कि मुस्तहब उस्तहब नहीं रहे, वाजिब की हद तक भी मामला जा सकते हैं। अलबत्ता उसमें इसको शामिल नहीं किया है, लेकिन वो बराह रास्त इस फतवे के अंदर इसका तस्करा नहीं, सवाल में पूछा था उसमें इसको इसकी हुरमत का भी कोई हुक्म उन्होंने इस फतवे के अंदर बयान नहीं किया था। अलबत्ता वही मैंने कहा कि जब से ये सेंसिटिव हुए इश्यूज और बहुत ज़्यादा इसके अंदर लड़ाई झगड़े हुए, तो आगा सिस्तानी ने बाकायदा अपने तवक्कुफ के फतावे के लिए फिर उन्होंने वजाहती बयानात भी दिए थे कि मैंने क्यों इसमें तवक्कुफ इख्तियार किया, तो उसमें वही हसासियत बहुत ज़्यादा इसके अंदर पाई जाती है, लोगों का दस्तो गरेबा होना कि जवाज को कहें या हुरमत कहें, दोनों सूरतों में फितना फसाद वाक़ होगा तो मैं तवक्कुफ इख्तियार करता हूँ। अलबत्ता ये बता दूं शरई तौर पर ये फतवा यानी बाकायदा उनकी ओरिजिनल वेबसाइट पर मौजूद रहा है, और आज तक दीगर वेबसाइट्स के ऊपर उसको कोट करके ओरिजिनल हवाले के साथ जो उसका असल वेब लिंक था
वो भी आपके सामने अगर आप जाकर सर्च करें तो कितनी ही वेबसाइट के ऊपर, हत्ता के ओलामा के डिस्कशंस तक के अंदर उसको कोट किया गया है। तो जब तक, अच्छा, सिर्फ वेबसाइट से हटा देना किसी मसले को इस बात का सबूत नहीं है कि उन्होंने अपने फतवे को तब्दील किया, ये एक फिक्र में आपको बता रहा हूं, ये कोई दलील नहीं है, सिवाय इसके कि कोई नासिख फतवा आ जाए। बस ना आयतुल्ला सिस्तानी का अलग से कोई नासिख फतवा आ जाए कि वो मैंने पिछला फतवा जो है तब्दील कर दिया है और अब मेरा ये फतवा ये हो गया है। अगर ऐसा हो गया तो फिर हम वो तमाम फतवों को कैंसिल समझेंगे, लेकिन किसी हसासियत की बिना पर वेबसाइट से किसी फतवे को हटा देना इस बात की दलील नहीं कि उनका नजरिया बदल गया है और वो पहले जवाज के कायल थे तो अब हुरमत के कायल हो गए। नहीं, ऐसा नहीं, ये किसी भी उस लिहाज से फिकही उनवान से चीज साबित नहीं होगी जब तक कि हाँ अलबत्ता ये साबित हो जाए, कोई फतवा आ जाए। अलबत्ता इतना जरूर बता दूं कि एक फतवा मेरी निगाह से गुजरा था और उसमें देखिए वही मैंने कहा कि सवाल को भी समझना चाहिए, वो मैं बिल्कुल आखिरी वक्त मौके पर मैंने उसको देखा तो मैं इसमें अभी शामिल नहीं कर सका, लेकिन मैं जबानी बता देता हूं। उसमें उनसे ये पूछा गया था कि क्या जज के उनवान, हमने सुना है कि इसको जज के उनवान में शामिल करके आपने आग के मातम को मुस्तहब करार दिया है। तो आगा सिस्तानी ने जवाब में लिखा है कि हमने इन अल्फाज के साथ ऐसा कोई फतवा नहीं दिया, और वाकई उन्होंने जज के उनवान में दाखिल होकर तो उसको मुस्तहब नहीं करार दिया, वो तो अब जो पिछले भी फतावे थे वो सिर्फ जायज होने के फतावे थे। तो बहरहाल ये आगा सिस्तानी के हवाले से एक बात रही, तो ये मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दी। अच्छा, एक अब हाँ अलबत्ता अब एक मिसाल जरूर है जब फतवा बदला है, लेकिन वो उल्टा बदला था। अच्छा, उल्टा क्या बदला था? अभी तो हम ये कह रहे हैं ना कि उनका ये फतवा जायज का था जो उन्होंने हराम कर दिया था, लेकिन हराम का तो कहीं कोई फतवा उनका है, सिर्फ वेबसाइट से लिंक का हट जाना हराम होने की दलील नहीं। ये मैंने कहा जब तक कि कोई अलग से कोई एक्स्ट्रा फतवा ना आ जाए तो पुराना ही फतवा वैलिड समझा जाएगा। अच्छा, अब आयतुल्ला शेख जवाद तबरेजी, आयतुल्ला शेख जवाद तबरेजी से सिरातुन निजात जो उनकी किताब है उसकी सातवीं जिल्द में ये फतवा है, और ये फतवा बाद में तब्दील हुआ है। अच्छा, ये फतवा पहले ये तो सुन लीजिए, इसको लोग, इस फतवे को उनकी किताब का हवाला देके लोग कहते हैं कि देखिए आगा जवाद तबरेजी भी आग के मातम के खिलाफ थे, जबकि ये बात बिल्कुल गलत है। और उसके बाद एक और फतवा आया जिसने इस बात को गलत साबित किया कि देखिए पहला फतवा क्या है कि बाज सवाल पूछा गया, बाज इमाम बारगाहों में अंगारे दहकाए जाते हैं फिर उन्हें बुझा दिया जाता है, और उसके बाद लोग इमाम हुसैन और उनके अहले खाना से मवासात के कसद से इस पर चलते हैं, क्या ये अमल सही? जवाब क्या दिया है, ये अमल जज्म में शामिल नहीं, जज्म में शामिल नहीं है और शायर का उनवान नहीं। देखिए पहली बात तो यह कि इसमें सिर्फ जज के शायर में ना होने की नफी की गई, यह हम पहले बता चुके हैं कि सिर्फ जज के उनवान से बाज़ोकात शायर में नहीं होती, यह दलील हुरमत नहीं होता, बल्कि इससे यह साबित होता है कि ज्यादा से ज्यादा ये अमल को वो मुस्तहब नहीं समझते थे लेकिन मुबाह समझते थे। जैसे आगा खोई का मैंने बयान किया था, वो कहते थे कि मवासात के लिहाज से बाईस अजर सवाब है लेकिन जज के उनवान में शामिल होकर हम इसे मुस्तहब नहीं करार दे सकते, तो उनका भी ये फतवा इस लिहाज से था। अच्छा, अब बस ये खत्म होने वाली, मुझे पता है कि आप लोग काफी बेचैनी हो रही है और गुफ्तगू बहुत टेक्निकल है, लेकिन एक दफा ये मसला हल हो जाए तो फिर मैं बार बार इस पे गुफ्तगू की नौबत नहीं आएगी। अच्छा, उसके बाद एक और फतवा आयतुल्ला जवाद तबरेजी के ऑफिस से ही जारी हुआ जिसको अक्सर उलमा ने जो है वो कोट किया, जिसमें उन्होंने फरमाया है कि अहले बैत के बच्चों से मवासात के उनवान से आग पर मातम को शायर में शुमार किया है, इसे एक नया फतवा करार दिया गया। बहुत से उलमा ने अपने पेजेस पर इस फतवे के जो अल्फाज हैं उनको कोट किया है, और उसके बाद एक और फतवा भी आया कि ये तमाम शायर हुसैनिया उनकी तमाम इकसाम का सवाल किया गया उनसे कि जंजीर जनी और तदबीर और मसलन जो मशल उठाकर बहुत से मौकब हैं जो वो चलते हैं और आग का मातम, क्या ये चीजें जायज हैं? तो आयतुल्ला के दफ्तर से ये बाकायदा फतवा हुआ कि वो तमाम मज़ाहिर अज़ा जिन पर जज और हुस्ने अहले बैत को उनवान सादिक हो वो सब उमूर मुस्तहब।
और खसूसन शियों के वो गैर मुतारिफ अमाल भी, यानी वो मज़ाहिर जो शिया अंजाम देते हैं जिनसे लोग मुतवज्जे होते हैं, और इमाम हुसैन के लिए जज्बा हमदर्दी एक बेदार होता है। लिहाजा वो पहले वाला फतवा जो आपने देखा वो भी खिलाफ नहीं था, उसमें सिर्फ इस बात की नफी की गई थी कि जज्ब में शामिल नहीं, यानी मुस्तहब नहीं करार दे सकते इसे। और बाद में एक दूसरा फतवा आया कि नहीं, अहले बैत से मवासात के उनवान से में ये शायर में दाखिल। तो वो जो पहला फतवा था जो किताब वाला, फिर मैंने तहकीक की कि जो बाद के एडिशन किताबों के छपे हैं उसमें से उस पहले फतवे को निकाला गया या नहीं, तो बहरहाल एक जगह पर जहां सारी की सारी उनकी सिरातुन निजात को वेबसाइट के ऊपर जो डाला गया है वहां पे मैंने जाके चेक किया, तो मुझे हालांकि मैंने अच्छी खासी उसको दिक्कत से एक लिहाज से चेक किया, लेकिन मुझे किसी भी जगह वो फतवा अब नहीं मिला। इसका मतलब ये कि वो निकाल दिया गया था कि जिसमें उन्होंने शायर में से करार नहीं दिया था, और बाद में आगा ने इसको शायर में से करार देने का मवासात अतफाल अहलल बैत के उनवान से बच्चों के साथ के बच्चे जिस तरीके से आग में से निकले थे तो उनसे हमदर्दी के बिना पर इसको शायर में करार दिया, तो एक नासिख फतवा जो है वो इस सिलसिले में आया। तो अब ये कहा जाएगा कि आयतुल्ला शेख जवाद तबरेजी भी इसके शायर में होने के भी कायल हो गए थे, और हुरमत का फतवा तो पहले भी नहीं था उनका, वो सिर्फ शायर की नफी की गई थी कि शायर में शुमार नहीं करेंगे, यानी मुस्तहब करार नहीं देंगे, लेकिन मुबाह हुरमत की कोई बात नहीं थी। और उसके बाद उस फतवे की भी दूसरा नासिख फतवा इनका आ गया और उनकी को इसकी इजाजत मिल गई, यानी उनके मुकल्लिदीन को। इस लिहाज से आयतुल्ला अब्दुल्ला मामकानी, उन्होंने बाकायदा आग के मातम को शायर हुसैनिया की करामात में से शुमार किया कि हिंदुस्तान के बाज इलाकों में लोग कोब्बा कासिम को कंधे के ऊपर उठाकर आग में दाखिल होते हैं, एक जगह से दाखिल होते हैं दूसरी तरफ निकलते हैं, और उनके पैरों को कोई नुकसान नहीं होता ना कुब्बे को कोई नुकसान होता है, और उसके बाद फिर दुआया कलमात अपने उस बयान के अंदर उन्होंने कहे। तो अच्छा, अलबत्ता कुछ चीजें देखिए बहरहाल ऐसी हैं जो जरा निस्बतन गलत होना शुरू हो गई, और वो ये हैं कि मसलन लोगों ने इसके ऊपर जानवाजें बिछा के जो है वो करना शुरू कर दिए नमाजें, और खावातीन भी इसके अंदर जो आ गई हैं। ये अमल कोई उलमा ने इनकी तरफ से ना रिकमेंडेड है ना इसको करने की कोई ज़रूरत है, बल्कि बहुत से हराम काम इसके अंदर आ जाते हैं कि औरतों हैं मसलन उनका लिबास जो है वो मुनासिब नहीं है नमाज के एतबार से, ना महरमों के लिहाज से जिस्म के आज़ा नज़र आ रहे हैं और एक तमाशा बन रहा है, और ये इस अंदाज की चीज़ें ये उलमा ने रिकमेंड नहीं किए। बहुत से जो इसके अंदर गलतियां हो रही हैं बहरहाल उनको हिकमत और मसलहतों से जो है ख़त्म करने की ज़रूरत है कि इस लोगों को समझाया जाए। और बहरहाल ये कि ये सिर्फ इन इलाकों के अंदर नहीं होता बल्कि ईरान वगैरह के अंदर भी होता है। अच्छा, बाज़ औक़ात ये होता है कि हमारे एक चीज़ और भी, बहुत बड़ी बड़ी सी ये आग के मातम के बहुत बड़ा एक एरिए के अंदर इसको करते हैं कि बहुत ज़्यादा कदम उठाकर आदमी चलता हुआ जाए तो उसके पाँव को अक्सर मुमकिन है कि कोई नुकसान भी पहुंच जाए, तो इतनी ज़्यादा बड़ा बनाने की ज़रूरत नहीं है, और इसको छोटा तौर पर, यानी आपको भी सिर्फ से एक सवाब या मवासात का इजहार भी करना है तो छोटा सा एक उसमें अंगारों को थोड़ा दहकाएं उसके बाद बुझा दें, और उसके बाद दो एक कदम रखते हुए चले जाएं तो किसी को कोई नुकसान भी नहीं होगा, ना मेरे ख्याल है किसी जगह पे तौहीन मजहब का सबब बनेगा। तो अगर छोटे लेवल के ऊपर हो तो इसमें कोई फितना और फसाद भी वाकई नहीं होगा, और कोई पाँव को भी कोई नुकसान नहीं होगा। मेरे अपने एतबार से अगर इसको इस अंदाज से अगर कर लिया जाए तो लोगों के जज्बात का भी इजहार हो जाएगा और कोई इसके अंदर हराम नहीं होगा। लेकिन वो बहुत ज्यादा आग को दहकाना और बहुत बड़ा उसका एक स्पैन जो है वो पूरा स्पेल जो है बना देना, और बहुत लंबा एक उसमें चलने में मुश्किल होती है, बाज़ औक़ात कोई गिर भी सकता है, कोई नुकसान भी उसको पहुंच सकता है, तो वो बात भी आपके सामने आ जाए कि नहीं इसको बहुत से तरीक़ेकार से उस बेहतर भी जो है उसको बनाया जा सकता है मजीद, कि लोग बजाय इसके कि इसके ऊपर कोई दौड़ना और वो कि आराम आराम से चलते हुए भी वक़ार पुरवक़ार अंदाज में, तो फिर किसी को कोई एतराज़ की बात भी नहीं हुई। तो बहरहाल नतीजा गिरी के तौर पर यहाँ पर इस बात को हम ख़त्म करेंगे कि इतने बड़े बड़े उलमा और मराजे आपने देखा कि दोनों तरफ बहरहाल मौजूद हैं, जो हुरमत के कायल हैं उनकी भी अजमत हमारे दिलों में है, उनके फतावे का भी एहतराम है, जो लोग कायल हैं इसके और जो जो जवाब और इस्तेबाब के फतवे दिए हैं वो भी काबिल एहतराम हैं। तो अब हम
आप मुकल्लिदीन जो हैं आजकल ये करने लगे हैं, जैसे हमारे उस्ताद मोहतरम कहते थे कि पहले लोग आपस में मुर्गे लड़ाया करते थे, आजकल उलमा को लड़वाते हैं, महाराजे की आपस में लड़ाई करवाने की कोशिश करते हैं, उनके फतावे के अंदर कोई इनका फेवरेट है कोई उनका फेवरेट है, एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिशें करना, ये बिल्कुल इसके अंदर जायज़ नहीं है। ये इख्तलाफ होगा, इफ्तराक होगा, और इसका हल फकत और फकत ये होगा कि हर शख्स अपने अपने मराजे के मुताबिक जो अमल करे और उनके फतवे के मुताबिक चले। और इफरात और तफरीद अगर किसी जगह पर कुछ जगहों के ऊपर कुछ मरासिम के सिलसिले में है तो उसके अंदर उलमा आगे बढ़ें और बड़ी हिकमत के साथ। अगर मसलन सिर्फ ये करेंगे कि जनाब लोगों को सिर्फ ये कहेंगे कि आ तुम जाहिल हो, वैशी हो, गंवार हो और तुम्हें दीन का वो नहीं है, और एक दूसरे को गालियां वगैरह देना, तो इससे मसाइल और इख्तलाफ बहुत ज्यादा बढ़ेगा, और वो अफराद जो कि इन मरासिम को दीन के लिए तौहीन का सबब समझते हैं वो इससे कहीं ज्यादा, जब इतना हंगामे और झगड़े होंगे जिससे बातिल का सारा मकसद पूरा होगा, आपस में दुश्मनियां होने लगी, अलग से हमने फतावे और इस्तफ्ता तक उलमा से किए जिसमें उन्होंने कहा है, यानी बाकायदा सवाल ही पूछा गया, खानदानों में रिश्तेदार आपस के अंदर लड़ने झगड़ने लगे और आपस में बातचीत बंद कर दी है उन्होंने, ये उससे भी बढ़कर नुकसान है। उस रस्म अज़ा से फिलहाल इतना कोई नुकसान नहीं हो रहा जितना आपस के इख्तलाफ और झगड़ों से और आपस में दाखिली तौर पर जो इंतशार होगा इससे जो नुकसान होगा। तो बहरहाल इन तमाम चीज़ों को देखते हुए कि बहुत सी चीज़ें इसमें बहुत सख्त और उस अंदाज की भी आ गई, लेकिन हर शख्स अगर अपने मर्जी के मुताबिक अमल करेगा तो इंशाल्लाह कोई इख्तलाफ और झगड़ा नहीं होगा, और सही तौर पर मसाइल को भी समझना चाहिए, इल्मी बुनियादों पर समझने की ज़रूरत है, सिर्फ जज्बाती आँख से या फ़कत गैरों की आँख से इसको देखने की ज़रूरत नहीं है। कुछ चीज़ें आपके अपने मजहब और कौम और मिल्लत के एतबार से भी फ़ायदेमंद हैं, उनका भी आपको दिमाग में रखना है, लेकिन असलन वही है कि अपने मर्जी के फतवे पर अमल करना है। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिही तय्यिबीन अत्तहीरीन। क्या मिलता है मातम में किस पे हाँ बताएं, मजलूम तो रोते हैं मजलूम जहां में, मजलूम तो रोते हैं मजलूम जहां में, पत्थर नहीं सीने में, पत्थर नहीं सीने में, पत्थर नहीं सीने में, दिल है तो ये मातम, मज़लूम का मातम है, मज़लूम का मातम।